गर्भवती लाइफ A very, very warm welcome to everybody. Welcome today, Sunday, 14th February, 5 p.m., our Empowering MSME series program, the Micro, Small and Medium Enterprises, done by ICSI, the International Chamber for Service Industry. This is our 664th webinar. As you know today, I am here on behalf of Dr. Gulshan Sharma today to introduce you to the wonderful team we have from NSIC today, joining us. May I first take a minute to acknowledge the huge contribution MSME industry has made in our economy, in our country. It is wonderful to see that a major part of our economy is coming from the MSME sector. ICSI, the International Chamber for Service Industry, which is a network between NRIs, corporate, and government, we are focusing on making the education relevant. So, I hope everybody can hear me. And we are today joined by Sri Ravindranath Ji, the former Managing Director of NSIC, Government of India. And also, we are joined by Sri Rajiv Nathji from NSIC, Madam Sarah Jamalji, and Sri OP Singh Ji has also joined us today. I welcome you all on behalf of ICSI to today's webinar, sir. And MSME, as I was saying, is a very, very important part of our economy. And the youth is today getting empowered to join the mainstream economy. When I see and interact with the youth, in my online lectures, what I have come to observe is the huge amount of entrepreneurship ability that has been unleashed in the last few years. The potential, the energy that I see in the youth today to overcome the challenges and provide solutions, not only for India, but for global problems is something that is quite visible with the Indian entrepreneurs becoming unicorns and doing wonderful achievements, providing global solutions, as I just said. Today, I would request Sri Ravindranath Ji, sir, it is such a pleasure for us to have you with us here today. And on behalf of Dr. Gulshan Sharma, on behalf of ICSI, sir, I welcome you and the whole team from NSIC who have joined us today and will be empowering us through their program, the MSME sector. Thank you. Thank you, Amanji. Thank you very much for such a wonderful introduction. I must say that I am missing Dr. Gulshan Sharma while I welcome you also to the family of ICSI. It's such a delight to be sharing a program with your presence with us. It's truly an honor to be there with you. And I'm equally honored when I find three of my former colleagues, three of, I would say, the stalwarts of NSIC. In the center, we have Mr. O.P. Singh, who is the general manager and the head of the technical center in Okhla. We have Mr. Rajiv Nath, who is a very senior manager with us, a person with vast experience both in the technical areas and international assignments, which he has been doing. And last but not the least, we have Madam Saira, who I would say is the soul behind our apparel center in Okhla. To all my fellow participants who are also there from India and abroad, my greetings to all of you. While I'm sure you would be spending time with your Valentine, it's we who are talking about entrepreneurship. But then, bina wo kehte hain na, bina paise na baje ko pala. To jab tak kamai nahi hogi, jab tak kamai ke sadhan nahi honge, to hum kya wo sab baatein kar sakenge? Aur aaj ke yug mein, jahan ek taraf COVID ne pareshan kar rakha hai,
तो दूसरी तरफ बेरोजगारी भी एक बहुत बड़ा चैलेंज बनकर निकल रही है। इन्हीं सभी स्थितियों के बीच में अगर एक रास्ता हमें दिखता है, वो रास्ता दिखता है स्वरोजगारी का। बेरोजगारी से लड़ने का अगर कोई साधन है, वो साधन है बेरोजगारी का। और बेरोजगारी का सबसे बड़ा सोल्यूशन जो हमें आज के युग में दिखता है, वो है उन लोगों को याद करना जिन्होंने किसी स्थिति पे, किसी समय पर वो जज्बा लेके कि हम भी हैं, वी विल नॉट बी जॉब सीकर्स, वी विल बी जॉब प्रोवाइडर्स, एंड दे वुड हैव स्टार्टेड सम वेंचर्स ऑफ देयर ओन। एंड अमन जी, आई विल बी शेयरिंग विद यू विद अ ग्रेट सेंस ऑफ प्राइड दैट व्हेन वी रिसीव्ड एट अवर एनएसआईसी कैंपस ग्राउंड्स द स्टालवर्ट ऑफ द इंडियन इंडस्ट्री द लेट श्री ब्रिजमोहन मुंजाल जी, he said my first pipe bending machine was given to me by NSIC. So wow. NSIC, that's was amazing, set... sir, amazing. Munjal sahab was stalwart of the Indian industry, getting support from NSIC to start his first factory. Amazing. So if we can, that is where we thought that if we can collaborate with a group as big as Hero, it compelled us to go into the archives, and we found that there were several of the stalwarts. Even Ranbaxy was one of them, even Televista was one of them. So what I am trying to tell the youth of today is that nothing is impossible. Dil mein agar jazba ho, to hum sab kuch achieve kar sakte hain. Aur usi jazbe ke saath humne ye apna sabse pehla center, jo jiska aaj हम पहली बार एक लाइव वर्चुअल डेमोन्स्ट्रेशन दिखाएंगे, और इसके लिए मैं अपना पूरा आभार इन तीनों स्टालवर्ट्स को देता हूं, क्योंकि इन्होंने मेरे इस गुजारिश को कि ओपी सिंह जी अगर आप दिखा सकें तो दुनिया को दिखाइए, जो दूर दराज तक आपके पास नहीं आ सकते, अब उनको दिखाइए कि आप क्या क्रिएट करते हैं, कैसे एंटरप्रेन्योर क्रिएट करते हैं, कैसे एक बेरोजगार को स्वरोजगार की राह यात्रा पे डालते हैं, और इस देश को वो सब देते हैं जिससे कि वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हो सके। तो विदाउट मच अडू, बिकॉज़ देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स व्हिच हैव गॉट टू बी सीन, व्हिच हैव गॉट टू बी विजुलाइज्ड, व्हिच हैव गॉट टू बी इंबाइब्ड, बिकॉज़ एज वी ऑलवेज से, सीइंग इज बिलीविंग। हम अक्सर अगर बात करें एंटरप्रेन्योरशिप की कि ये हो सकता है, वो हो सकता है, मगर अल्टीमेटली आज का युवा बोलता है प्रत्यक्ष को प्रमाण क्या, आप मुझे दिखाइए कि आप क्या बातें कर रहे हैं। तो उसका सबसे बड़ा श्रेय जाएगा ICSI को, जिन्होंने ये एक प्लेटफॉर्म क्रिएट किया। डॉक्टर गुलशन शर्मा जी का मैं बहुत बहुत आभारी हूँ कि जिन्होंने एक ये विचार दिया कि हम क्यों ना इसको लाइव दिखा सके दुनिया को। और इसी शब्दों के साथ मैं आमंत्रित करता हूँ अपने साथी श्री ओपी सिंह जी को कि वो बताएं, क्योंकि आज बहुत सारे युवा हमारे साथ जुड़ रहे हैं, बहुत सारे युवा हमारे साथ जुड़ेंगे, बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हमारे साथ जुड़ेंगे, और अपनी टीम को इंट्रोड्यूस करते हुए वो इस प्रोग्राम को आगे करें। मैं चाहूंगा कि तीनों एक बार अगर एक ही फ्रेम में आए और वो अपने आप को साथ में इंट्रोड्यूस करें, और उसके बाद ओपी सिंह जी आगे का कार्यक्रम हमें दिखाएं अपने तीनों साथियों, अपने दोनों और अन्य साथियों के साथ। ओवर टू यू ओपी सिंह जी। सर बहुत बहुत आभार और नमस्कार, और सभी को गुड इवनिंग। मेरी तरफ से ICSI को बहुत बहुत धन्यवाद कि आज हमें मौका दिया कि NSIC तकनीकी सेवा केंद्र को आप ऑनलाइन लेके आए हैं और हमारी एक्टिविटीज को पूरी दुनिया को दिखा रहे हैं। इससे पहले कि मैं सेशन को स्टार्ट करूं, मैं अपने साथ जो मेरे साथी हैं इनके बारे में थोड़ा बताना चाहूँगा। सर राजीव नाथ हैं हमारे साथ, जो हमारे ट्रेनिंग और प्लेसमेंट विंग के चीफ मैनेजर हैं, और यहाँ पर बहुत सारी कंपनियों को कनेक्ट करते हैं सेंटर से। इसके अलावा जो बच्चे एंटरप्रेन्योरशिप में काम शुरू करने जा रहे हैं, उनको समय समय पर सलाह देना, उनको काउंसलिंग करना, उनको गाइडेंस देना, ये सारी चीज़ें कर रहे हैं। इसके अलावा मैम सायरा मैम हैं, जो एक पृथक हमारा एक इंक्यूबेशन सेंटर है, जिसको हम अपैरल इंक्यूबेटर का नाम हमने दिया है, उसको पूरी तरह संभाल रहे हैं। यहाँ सीनियर फैकल्टी हैं, और इनके साथ साथ में और साथी काम कर रहे हैं और मैडमें काम कर रही हैं, और करीब करीब 20+ प्रोग्राम्स को अभी इन्होंने लॉन्च किया है। अभी हम आपको उस इंक्यूबेटर में भी लेके जाएंगे। अभी हम स्टार्ट करेंगे यहाँ अपने LBI मॉडल से। LBI मीन्स लाइवलीहुड बिजनेस इंक्यूबेटर। यहाँ पर हमने करीब करीब 30 मशीनों को यहाँ पर रखा हुआ है,
और लाइव डेमोंस्ट्रेशन देते हैं इसका, हम हैंड्स ऑन प्रैक्टिकल ट्रेनिंग्स होती है मशीनों के ऊपर, और 180 आवर्स का एक प्रोग्राम हमने डिवाइस किया हुआ है, दैट इज कॉल्ड एडवांस इंटीग्रेटेड एंटरप्रेन्योर डेवलपमेंट प्रोग्राम। इस प्रोग्राम के अंतर्गत बच्चा यहाँ पर जो एडमिशन्स के लिए आते हैं उनको सबसे पहले काउंसलिंग करना, उनको पहले एप्टीट्यूड का पूछना, और उसके बारे में बहुत सारी चीजें उनसे हम फीडबैक लेते हैं, और कुछ छोटा सा एक पेपर वर्क करने के बाद उनको हम यहाँ पर एडमिशन देते हैं। तो अभी हम आपको अंदर लेके चलते हैं, ये हमारा इंक्यूबेशन सेंटर है जहाँ पर लिखा हुआ है लघु उद्योगों की स्थापना के लिए इंक्यूबेशन। यहाँ पर इंक्यूबेटीज यहाँ पर लर्न करते हैं, चीजों को हॉन करते हैं, और साथ साथ में उनको इंडस्ट्री के साथ कनेक्ट करते हैं। तो जस्ट उसे मैं आपको बता दूं, यहाँ पर फोटो लगे हुए हैं जिन्होंने यहाँ पर विजिट किया समय समय पर, से लेकर के इंटरनेशनल बड़े बड़े आए हैं, और उसके बाद यहाँ पर अपने हस्ताक्षर करके जाते हैं और अच्छी अच्छी बातें सेंटर के बारे में प्रोत्साहन करके हमें जाते हैं ताकि ताकि हमें उनसे प्रोत्साहन मिले। अब हम आपको पहली सलाह देते हैं। ये प्रोग्राम हमने किस तरह से डिवाइस किया हुआ है कि सबसे पहले बच्चों को थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल इसको दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, और वर्किंग जो मशीन है इसके ऊपर टेक्निकल ट्रेनिंग वन सेशन में कवर करते हैं, इस मशीन की मेंटेनेंस प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग कैसे करेंगे, मशीनों को आप कहाँ से खरीदेंगे, कौन सप्लायर्स हैं, क्या कॉस्ट है, वो सारी चीजें प्रोजेक्ट के अंदर आती है। और जब फर्स्ट की मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि NSIC लघु उद्योगों की सेवा के लिए बनी है, तो उन बच्चों को फाइनेंसिंग से लेकर के मार्केटिंग सपोर्ट, MSMEMA.com का लेके जाना, गवर्नमेंट लाइसेंस की सुविधा देना, ये सारी चीजें हमारी NSIC की जो सुविधा है वो हमारे बच्चों को यहाँ पर हम सारी चीजें बताते हैं, उनके साथ कनेक्ट करते हैं। तो ये हमारी पहली मशीन है जिसको आप देख रहे हैं, तो इसके अंदर आप देखेंगे कि यहाँ पर एक SMI पैनल है, और इस पैनल पर बच्चे को आप देखेंगे कि एक समय की किस तरह के स्टेशन कर सकते हैं, बच्चों को बताया जाता है कि जब ये सॉफ्ट बन के निकलेगा तो इसके अंदर किस तरीके से मीटिंग स्टार्ट होती है। यहाँ पे सबसे पहले थ्रेड्स देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट थ्रेड्स हैं, लाइटर थ्रेड्स हैं, नायलॉन थ्रेड्स हैं, आप देखेंगे इसके अंदर ये थ्रेड यहाँ से सेलेक्ट करके मशीन के अंदर जा रहा है, और ये मशीन यहाँ से थ्रेड अंदर मशीन के अंदर फिटिंग हो रहा है, और यहाँ का जो कंट्रोल पैनल है ये कंट्रोल पैनल पूरा का पूरा इस थ्रेड को कनेक्ट करते हुए फिटिंग करते हुए यहाँ से सॉक्स को बाहर निकालेगा। तो ये CFC कंट्रोल मशीन है, ये बेसिकली ये आप सॉक्स देख रहे हैं, ये सॉक्स बन के अभी निकला है, आप देखिए ये कॉटन सॉक्स है, और इसके बाद इसके साथ इंटरलॉकिंग से इसको यहाँ पर सेकंड नंबर की मशीन है उसके साथ इसको मीटिंग करेंगे, और लास्ट में इसको लेके जाएंगे हम इसको प्रेस करने के लिए, दैट यू कैन सी ये जो प्रेस करने के बाद इसके अंदर सेट देते हैं, तो ये प्रैक्टिकल बच्चे खुद अपना करके इसको उनको देखना होता है। अब अगर हम बात करें सॉक्स की, तो यहाँ पर जो हमने कहा कि HMI पैनल एक डिफरेंट डिपार्टमेंट जहाँ पर बच्चे प्रोग्रामिंग का पार्ट सीखते हैं, इसके अंदर दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, इस मशीन पर ग्लोरी सॉफ्टवेयर हम लोग यूज करते हैं, और वहाँ से बच्चे जब सीख के लेके आते हैं डिजाइनिंग पार्ट करके आते हैं, तो उस कोड है, उस कोड के अंदर आप देखते हैं उस कोड के अंदर वो बच्चे अपने सॉफ्टवेयर को इंसर्ट करते हैं, और इंसर्ट करने के बाद इसको एग्जीक्यूट करते हैं, और एग्जीक्यूट करने के बाद फिर वो यहाँ पर अपनी रिक्वायर्ड जो डिजाइन को यहाँ पर डेवलप कर लेते हैं। तो अब आपको सैंपल पीस देख सकते हैं, यहाँ पर एक कुछ सैंपल पीस है जो आपको हम दिखाना चाहेंगे, ये डिजाइन है, डिफरेंट काइंड ऑफ डिजाइन है, आप देख सकते हैं NSIC का ये डिजाइन किसी बच्चे ने यहाँ बनाया है इसको। इसके अलावा ये देखिए,
ये एक डिजाइन है, ये बोलन सॉक्स है, बोलन सॉक्स बनाया है किसी ने, किसी बच्चे ने, और ये डिजाइन उसने खुद डेवलप की है, ये डिजाइन डेवलप की है, और ये एक डिफरेंट काइंड ऑफ देखिए ये वाला डिजाइन बच्चों ने, तो ये सारी चीजें बच्चे यहाँ पर सीखते हैं, और करीब 100 जो कैपेसिटी की अगर मैं बात करूँ तो 100 डोजन पर 8 आवर की शिफ्ट में यहाँ पर बेसिकली बच्चे निकलते हैं, तो दो शिफ्टों के अंदर काम करेंगे तो इसके इसमें प्रॉफिटेबल वेंचर रहेगा। मार्केट की अगर सीन की बात करूँ तो 10 रुपए से लेकर के ऑनवर्ड्स आप इसके अंदर रॉ मटेरियल का एक्सपेंसिस आता है, उसके बाद आप जैसा चाहें उसके हिसाब से अपनी कॉस्ट बेनिफिट आप उसको कर सकते हैं। अब मैं दूसरे प्रोजेक्ट की आप मैं पर आपको लेके जाऊंगा, ये प्रोजेक्ट है कंप्यूटर एम्ब्रॉयडरी प्रोजेक्ट, काफी ओपन सोर्स के सॉफ्टवेयर अवेलेबल है, बच्चे वहां पर प्रोग्रामिंग का पार्ट सीखते हैं, प्रोग्रामिंग का पार्ट सीखने के बाद यूएसबी ड्राइव पर हमें तो सॉफ्टवेयर को इंसर्ट करना है, और इंसर्ट करने के बाद उन बच्चों को यहाँ पर जो एचएमआई पैनल है इस पैनल के ऊपर बच्चों को यहाँ पर एग्जीक्यूट करना है, इस पैनल के कैसे एग्जीक्यूट करेंगे वो रिक्वायर्ड जो थ्रेड होगा उसको सेलेक्ट करेगा, और सेलेक्ट को थ्रेड करने के बाद वो अपना स्टार्ट कर देगा एम्ब्रॉयडरी स्टार्ट कर देगा। जस्ट अभी मैं मैडम मशीन को स्टार्ट करिए और लाइव डेमोन्स्ट्रेशन दिखाइए। और डिफरेंट काइंड ऑफ डिजाइन ये किसी बच्चे ने बनाया है MSIC ओकला वैली। इसके अलावा पैचेस बनाने से लेकर डिफरेंट काइंड्स के जो डिजाइनिंग है ये डिजाइन आप देख सकते हैं, इसी से निकला हुआ डिजाइन है, आजकल ये बहुत ज्यादा डिमांड में है। और ये जो मशीन हमने यहाँ रखी हुई है ये बेसिकली 2 बेड की मशीन है, इसमें मल्टीपल बेड्स आप ऐड कर सकते हैं और उसी के हिसाब से आपका आउटपुट उसके हिसाब से बढ़ जाएगा। कॉस्टिंग की बात करें तो क्योंकि मैक्सिमम जो प्रोजेक्ट हमारे पास रखे हुए हैं ये मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट्स हैं और बहुत इजी टू ऑपरेट है, इजी टू मेंटेन है, कॉस्टिंग बहुत रीजनेबल है, और मतलब ऐसा कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर कि किसी तरह से किसी बच्चे को सीखने के बाद जाए और वो अपना स्टार्टअप ना कर सके। हैंड होल्डिंग के तहत हम बच्चों को फिर एक्स्ट्रा टाइम भी देते हैं, वो यहाँ पर अपनी जो प्रोडक्ट है उसको बनाएं, हमारी मशीनों को चलाएं, उस प्रोडक्ट को मार्केट में सेल करें, कहाँ कहाँ पर सेगमेंट्स हैं जहाँ जहाँ पर वो अपने प्रोडक्ट को सेल करेंगे, वो सारी चीजें इंडस्ट्री कनेक्ट के तहत आती हैं, वो हम बच्चों को ये चीजें बताते हैं। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट जो है हमारा प्रोजेक्ट है स्पाइस ग्राइंडिंग का प्रोजेक्ट है, और ये देखिए हमारे पास कुछ नेशनल इंटरनेशनल लेवल के अवार्ड भी मिले हुए हैं सेंटर को, और इसके अलावा हम आगे बढ़ते हैं। स्पाइस ग्राइंडर के अंदर ये हमारे कुछ बच्चों ने सीखने के बाद यहाँ पर ये स्टार्ट किया है बिजनेस। ये हैमर टाइप मशीन है, डिफरेंट काइंड ऑफ टर्मरिक कोरिएंडर क्यूमिंस आयुर्वेदिक हर्ब्स इससे हम स्टार्ट कर सकते हैं, और ये हैमर टाइप मशीन है, इसके अंदर जो ओल्ड जो टेक्नोलॉजी होती थी जिसके अंदर ओखली जिसको बोलते हैं स्ट्राइक करता था, और उसकी फ्रेग्रेंस एंड फ्लेवर ये दोनों चीजें मेंटेन रहती थी, तो ताकि उसकी क्वालिटी रहे इसलिए ये बेसिकली ये हैमर है, और ये हैमर उसके ऊपर स्ट्राइक करते हैं, स्ट्राइक करने के बाद उसको पीसेस में कन्वर्ट कर देते हैं। तो आप करके दिखाइए जरा जसवंत जी, 25 kg पर आवर की इसकी कैपेसिटी है इस मशीन की, एंड दिस इज टर्मरिक जस्ट यू आर सीइंग इट, और इसको अब ये इसमें इसको मसाले में इसको कन्वर्ट करके देयर आफ्टर व्हाट विल हैपन जब ये पैकेजिंग की मशीन जो आप देख रहे हैं इसमें स्मॉल क्वांटिटी से लेकर के और बिग क्वांटिटी 50 ग्राम 100 ग्राम 250 ग्राम जस्ट यू कैन सी इट दिस इज द टर्मरिक आफ्टर दिस हैमरिंग प्रोसेस।
तो ये बहुत एक इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट है जो काफी वाइबल है, और ये हमारे कुछ फ्रेंड्स हैं जिन्होंने बच्चों ने स्टार्ट की है, जस्ट दैट यू कैन सी इट, जो आप इसको देख सकते हैं, ये लक्ष्मी ब्रांड के मसाले हैं और आरपीआर, ये डिफरेंट टाइम्स आप इसको देख सकते हैं, हमारे बच्चों ने यहाँ स्टार्ट की। ओपी सिंह जी मुझे याद आ रहा है, हमारे पास गार्लिक एंड जिंजर पेस्ट का प्रोजेक्ट है ये, ओपी सिंह जी बड़े बड़े ओकेजन के अंदर, बड़े बड़े ओकेजन के अंदर ये चीजें, ओपी सिंह जी मुझे बड़े बड़े ओकेजन के अंदर ये बहुत काम आता है। और ओपी सिंह जी, कैन यू होल्ड ऑन फॉर अ मिनट, श्री रविंद्रनाथ जी वांट्स टू मेक अ पॉइंट, वो कुछ कह रहे हैं जी। प्लीज प्लीज। ओपी सिंह जी मुझे याद आ रहा है जब आप स्पाइस ग्राइंडिंग की बात कर रहे थे, तो एक युवा बच्चा था जो बोलता था कि एक दिन ये मैं एमडीएच के महाशय की हट्टी के जो बड़े बाबा जी हैं मैं उनको पीछे छोड़ जाऊंगा, और मुझे याद है उसने एक अपना प्रोडक्ट शुरू किया था, जी आप उसके बारे में कुछ बता सकते हैं, क्योंकि जो बच्चा एक इतने बड़े स्टालवर्ट, ये हमारा दुर्भाग्य है कि वो हमारे बीच में नहीं रहे, मगर उनके बराबर पहुंचने की अगर सोच भी रखता था तो ये आज के युवा के लिए इट इज अ लर्निंग। जी जी जी। तो आप थोड़ा सर, उसके बारे में भी। जी सर, उस बच्चे का एग्जैक्टली मुझे नाम तो भी नहीं पता है, वो फरीदाबाद से बच्चा है और करीब करीब 12 करोड़ का उसका टर्नओवर है, वो बच्चा जो, वेरी गुड, अजीत, अजीत नाम है यस सर उनका, मिस्टर जसवंत जी ने भी बताया, और ये जो आप देख रहे हैं ये जो ब्रांड है वो अपनी का ब्रांड है। That's really amazing. It's a really good success story to share with the youth. के एक बच्चे अजीत ने ये ड्रीम देखा और इसके ऊपर फोकस करा और अब 12 करोड़ का उसका टर्नओवर है। This is a huge achievement. Congratulations to you, OP Singh ji, to Rajiv Nath ji, to the whole team at NSIC. Heartiest congratulations for such success. Please wonderful. Sir, इस तरह से और बच्चे हैं जिन्होंने स्टार्ट किया है, इवन लॉकडाउन पीरियड में बच्चों ने स्टार्ट किया है और बड़ा अच्छा उन्होंने पैसे कमाया है इसके अंदर, और वो वेल सेटल्ड हुए हैं अभी भी, और साथ साथ में उनको हमने कनेक्ट किया है MSMEMAR.com से, और बहुत सारी स्कीम्स हैं MSME की, उनके साथ उनको कनेक्ट किया है, और हम अपने बच्चों को उनकी जो एक्सपर्टाइज है उसको शेयर करते हैं, उनको बुलाते हैं, इन्वाइट करते हैं, बताते हैं बच्चों को कि किस तरह सक्सेस होना है। ये गार्लिक जिंजर पेस्ट है इसमें आप देख रहे हैं, और इसमें 30-40 केजी पर आवर की कैपेसिटी है, 7.5 हॉर्स पावर की टोटल है और 20 लीटर पर आवर की कैपेसिटी इसके अंदर, इजीली इसके अंदर जो है हम एक स्किल और एक अनस्किल वर्कर इसको चला सकता है। आजकल आप देख रहे हैं ऑनलाइन में बहुत गार्लिक और जिंजर पेस्ट मिलता है बड़े बड़े फंक्शन के अंदर, ये कुछ हमारे बच्चों ने बनाए हैं जो आप देख रहे हैं, ये ऑन फिलिंग एंड सीलिंग प्रोजेक्ट है, इसमें और फ्रेशनर से लेकर के आपको ड्राई आइटम जो भी फिल करना है, सेल करना है, इसके काम आते हैं, करके भी काइंड ऑफ जस्ट यू कैन सी इन दिस वे। सी नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड दिस ऑयल एक्सपेलर, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, यहाँ पर हम जो गांवों को कनेक्ट कर रहे हैं इंडस्ट्री के साथ, एग्रो फार्मिंग इंडस्ट्री कैन बी कनेक्टेड विद द मैन इंडस्ट्री, ये जो हम भारत गांवों की तरफ जो जा रहा है और गांवों को कैसे बड़े इंडस्ट्री से कनेक्ट कर रहे हैं, ये बहुत बड़ा उदाहरण है, ये बहुत जरूरी है हमारे एग्रो इंडस्ट्री को नेक्स्ट लेवल पे ले जाने के लिए। तो यहाँ पर हम मस्टर्ड सीड, सनफ्लावर, सोयाबीन, पाम सीड्स, की जो सीड्स हैं उनको एक हॉट चैम्बर के अंदर उसको गर्म करके और उसके बाद ऑयल को और साथ में जो इसका जो एक्सट्रैक्ट है जिसको हम केक या कैटल फीड कहते हैं वो भी काफी यूजफुल है, इसको भी आप इसको भी काफी जो है जो एनिमल्स हैं उनके लिए, अपने काऊ हैं, बफेलोज हैं, उनके लिए भी हम इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये निकाला हुआ है एक जो ऑयल है और साथ में इसकी पैकेजिंग, चाहे वो आप पॉली बैग्स और इस तरह से आप कर सकते हैं, और ये बच्चों को पूरा इसके बारे में सिखाया जाता है। ये पैकेजिंग मशीन है,
यू सी यहाँ पर हमारे यहाँ जॉब फेयर भी होते हैं, तो ये एक सीन है, यहाँ पर कुछ पोस्टर्स हमारे लगे हुए हैं. Then देर आफ्टर यहाँ पर जो काउंसलिंग सेशंस होते हैं उसके बारे में है. Then कुछ हमारे मिशन जो अफ्रीकन कंट्रीज में चल रहे हैं उसका एक फोटोग्राफ यहाँ लगाया हुआ है, वहाँ पर NSIC ने इंक्यूबेटर्स लगाए हैं. अब हम बहुत इम्पोर्टेंट एक प्रोजेक्ट की तरफ जा रहे हैं. इट इज कॉल्ड सोया मिल्क मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट. सोया मिल्क मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट में जैसे कि हम सब जानते हैं ये हाई प्रोटीन होता है इसके अंदर, और इस प्रोजेक्ट की कीमत मोटा मोटे मान के चले हैं कि 3 से 4 लाख के आसपास है. और 1 kg ऑफ सोया सीड के अंदर 6 to 7 liters ऑफ मिल्क निकल के आता है. और आप ये देख सकते हैं अभी तक खुला हुआ है और ये एकदम तैयार है. यहाँ पर ये आप देख सकते हैं टोफू, इसका बाई प्रोडक्ट एक ये इसका टोफू भी आप इससे बना सकते हैं. और इस टोफू को आप मार्केट में बहुत डिमांड है. ये हमारा एक बच्चा है, इसने स्टार्ट किया है अभी एम्पल बीन के नाम से, दैट सोया टोफू एम्पल बीन. और इस बच्चे ने अभी FSSAI का लाइसेंस किया है. यहाँ पर ये सारी चीजें बताई जा रही है कि अगर आप FSSAI का लाइसेंस करेंगे तो आप पॉजिटिव हैं, उनको आप कैसे पूरा करेंगे. तो ये बहुत सक्सेसफुल प्रोडक्ट है और मिल्क करीब 200 से 250 liters इन अ डे इजीली, मिल्क 50 to 60 kg ऑफ जिसको पनीर कहते हैं वो आप इसमें निकाल सकते हैं इजीली. एक स्किल और एक सेमी स्किल वर्कर इसके अंदर इस प्लांट को सक्सेसफुली रन कर सकता है. Thereafter we are coming for this bakery project. Bakery project के अंदर हमारे पास एक तरफ है ब्रेड बंस मफिन्स का प्रोजेक्ट और एक तरफ हमारे पास बिस्किट का प्रोजेक्ट है. तो यहाँ पर मिक्सिंग का प्लांट है जहाँ पर जो फ्लोर है फ्लोर को मिक्सिंग करके उसके साथ मिक्स करके डो मोल्डिंग में लेके जाते हैं. और इसके बाद बेकिंग करके उसको स्लाइसिंग कर सकते हैं या स्लाइसिंग नहीं करना है स्लाइस की फॉर्म में, या स्लाइस करके उसको पैकिंग करके मार्केट में सेल कर सकते हैं. ये बेसिकली वो प्रोजेक्ट है. देन देयर आफ्टर यहाँ बिस्कुट बेकिंग की मशीन PLC कंट्रोल है और ये कन्वेयर बेल्ट के ऊपर मूव करती है प्लेट्स, और इसके अंदर डिजायर्ड जिस तरह के बिस्कुट आपको बनाने हैं वो सारे यहाँ पर मिक्सिंग करके इंग्रेडिएंट डाल के आप इसमें जो मोल्ड्स के थ्रू बिस्किट सैंपल पीस निकाल सकते हैं. और उसके बाद जो ओवन है इसके अंदर प्लेट्स को लेके जाएंगे. ये प्लेट्स के अंदर काइंड ऑफ बिस्कुट आप उनको बेक करके इसको पैकेजिंग मशीन और ये चाहे वो बेकरी है चाहे ब्रेड है ये सारी चीजें पैकेजिंग मशीन के थ्रू उनको बच्चों को ये सब चीज सिखाई जाती है. अब हम नेक्स्ट जो हमारा प्रोजेक्ट है उसकी तरफ हम लोग जा रहे हैं क्योंकि इंडस्ट्री कनेक्ट हमने किया हुआ है. और ये जो हमारा प्रोजेक्ट है ये बेसिकली है हमारा और यहाँ पर आपको जिस तरह का आपका मोल्ड होगा उस तरह का एम्बोसिंग उसके ऊपर होगी. बच्चों को मोल्ड के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन दी जाती है और ये आप देख रहे हैं 400 pieces की कैपेसिटी है. और पीसेज हैं वो उतना काउंटर लगा हुआ है वो लेकर के आप इसको पैकेजिंग की फॉर्म में ले रहे हैं. और ये केस आप देख रहे हैं 100 की फॉर्म में है. 15 GSM का पेपर अभी यूज किया हुआ है इन्होंने और यहाँ पर मल्टीपल
किचन रोल की फॉर्म में आप इसको कर सकते हैं, दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट हैं। एक तरफ आप पेपर बना रहे हैं तो यहाँ पर आप किचन रोल किस तरह से ओपी सिंह जी, हेलो ओपी सिंह जी, आपकी आवाज बहुत कट कट के आ रही है, नितिन जी आपकी बैंडविड्थ लो आ रही है, आपका वीडियो बंद हो गया, कैन यू प्लीज स्विच इट ऑन प्लीज। Unfortunately, the bandwidth has gone low, so we are trying to reconnect them right now. Molding की मशीन के अंदर, I think हम यूज़ करते हुए, with us 200 ml से लेकर के 1 liter तक की बोतल को हम, yes, we have them back with us. Nitin ji, can you please start the video once again? Yes, sir. Hello. Thank you, Nitin ji. Thank you very much. Thank you. Yes, thank sir. You, Nitin. Audible, sir? Yes, please carry on. Bad water plant, basically. जब अब इसके बाद हम आएंगे, बहुत ही important plant है, जहाँ पर paper plate, paper glass तरह से use कर सकते हैं। उसकी कीमत बहुत बहुत कम है, 30,000 से start करते हैं। नितिन आप बैंडविड्थ की चिंता करो सांस में, और ओपी सिंह टेक योर टाइम, डोंट बी इन अ हरी, डोंट बी इन अ हरी, बहुत टाइम है हमारे पास, आराम से देखिए। जरा पेपर प्लेट निकल के आ रहे, ये दिस इज NSIC मेक पेपर प्लेट, जस्ट यू आर सीइंग इट सर, दिस इज वेरी काफी मजबूत है और ठीक ठाक है और एनवायरमेंट फ्रेंडली है। यस सर। ओपी, यू मिस्ड आउट ऑन दैट पेट बॉटल, इट वाज नॉट क्लियर, द वीडियो वाज नॉट क्लियर एट दैट टाइम, कैन यू गो बैक टू दैट मशीन अगेन। हेलो, आप दोबारा पेट बॉटल वाली मशीन पे जाइए, क्योंकि उस पे मैं ऑडियो क्लियर नहीं था, वीडियो क्लियर नहीं था। ओके सर, पेट बॉटल की हमारी पेट बॉटल का प्रोजेक्ट है हमारा, जिसमें जिसके अंदर यहाँ पर हमारे मोल्ड है, अंदर इनसाइड मोल्ड बनाना ये इम्पोर्टेंट है, और मोल्ड अंदर बनाना भी हम यहाँ पर सिखाते हैं अपनी वर्कशॉप के अंदर। इसके बाद यहाँ पर यह टेम्परेचर फ्री फॉर्म को हीट किया जाता है, हीट करने के बाद 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास टेम्परेचर, कूल करने के बाद इसको प्रेस करते हैं, और प्रेस करने के बाद वो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ इसमें थ्रो करके इस शेप के अंदर बॉटल को बाहर निकालेगा। जो कैप्सूल होता है 200 ml, जो कैप्सूल होता है वो दिखाइएगा, ताकि किससे ये बोतल बनती है। जी सर, ये प्री फॉर्म है बेसिकली, ये है सर। हाँ, इसको ये इंडिया में जो होता है इसका आराम से मिल जाता है, ये आराम से मिल जाता है इंडिया में। जी सर, इसको अवेलेबिलिटी आराम से हो जाती है, अगर कोई पेट बॉटल लगाना चाहे। सर, इसका दाना बहुत इजीली अवेलेबल है, इसमें दिक्कत नहीं है। ओके ओके, और इसका भी एक अलग से प्रोजेक्ट लगा सकते हैं, इसको बनाने का भी, इसको भी बनाने का एक प्रोजेक्ट लग सकता है। यस यस सर, यस सर, जैसे मैंने कहा कि सर 30 लाइव प्रोजेक्ट्स हैं हमारे पास यहाँ पर, लेकिन इसके बैकएंड साइड में हमारे पास करीब करीब 200 प्रोजेक्ट्स और भी हैं, जो बच्चों बहुत को संभावनाएं बताई जाती है कि आप ये भी कर सकते हैं, और पूरा इनपुट उसके बारे में प्रदान किया जाता है। अभी मैं आपको एक मिनट में पीछे लेके जाऊंगा, अभी जब आप बात कर रहे थे वो पेपर नैपकिन मशीन की और टॉयलेट रोल मशीन की और किचन रोल मशीन की, उस मशीन की लागत कितनी आती है तकरीबन, उस मशीन की लागत कितनी सर, आती है सर, जो पेपर नैपकिन की अगर हम बात,
सर अगर हम पेपर नैपकिन की बात करें तो इसकी लागत करीब 8 से 10 लाख के आसपास है और 3 से 5 लाख के आसपास टॉयलेट रोल का प्रोजेक्ट है सर। कोई भी प्रोजेक्ट है वो 10 लाख से ऊपर नहीं है। ओके चलिए। और ये जो पेट बॉटल वाली मशीन है आपकी, पेट बॉटल मेकिंग मशीन है आपकी, ये पेट बॉटल वाली मशीन कितने की है? ओपी सिंह जी, ये पेट बॉटल वाली मशीन कितने की है? नितिन, अगर आप मेरी 3 से 5 के बीच में ही है सर। इट डिपेंड्स ऑन कि आपने आपकी कैपेसिटी किस कैपेसिटी का आप दे रहे हैं। जैसे 600 से 800 बॉटल पर आवर की शिफ्ट में यहाँ निकलती है तो ये इसी में 5 लाख के आसपास है। ओके चलिए आगे के प्रोजेक्ट बताइए। आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही है, थोड़ा सा रुक के सेटल कर लीजिए पहले अपने को। गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू। ये हमने एक मतलब यहाँ पे बड़ी रिक्वायरमेंट थी, हमारी स्टूडेंट्स आते थे हमारे यहाँ कैंपस में तो दे वी हैड टू गिव सम वैल्यू एडिशन टू देयर ट्रेनिंग प्रोग्राम एंड वी थॉट कि व्हाई डोंट वी गिव देम रेडीमेड नोटबुक्स विच दे कैन यूज फॉर टेकिंग डाउन नोट्स जो भी यहाँ पढ़ते हैं। तो बट दिस इंस्टेड ऑफ बाइंग दीज थिंग्स फ्रॉम मार्केट हमने सोचा कि व्हाई डोंट वी क्रिएट अनदर प्रोजेक्ट फॉर स्मॉल इंडस्ट्रीज की। आज की डेट में आपने देखा होगा नील गगन पहले होता था, अब या इस तरह से दो तीन काफी लोटस और काफी ब्रांड्स आ चुके हैं जो कि बहुत अच्छा स्टेशनरी बना के देते हैं और स्टूडेंट्स लव दैट। तो वी मेक ऑलमोस्ट इक्वल ब्रांड ऑफ दिस थिंग स्टेशनरी विच पीपल कैन टेक अप एज अ प्रोजेक्ट और ये स्कूल्स में यूज हो सकता है विच इज परफेक्टली बुक बाइंडेड एंड ऑफ द परफेक्ट प्रिंटिंग, सब कुछ उसमें अप टू डेट और मतलब डिपेंडिंग ऑन द काइंड ऑफ रॉ मटेरियल यू आर यूजिंग, किस लेवल का आप करते हैं उस हिसाब से आप बहुत टॉप ग्रेड की स्टेशनरी बुक्स नोटबुक्स पैड्स राइटिंग पैड्स ये सब बना सकते हैं। तो इसमें बेसिकली 4 मेजर मशीनें लगती हैं। एक है ये पेपर कटिंग मशीन जो आपके सामने है, दूसरी आती है प्रिंटिंग मशीन। प्रिंटिंग मशीन में आपकी ये सारी लाइन, चाहे आप उसको ब्लू लाइन में करना चाहें या मल्टी कलर करना चाहें, वो सारी होती हैं। उसके बाद आती है थर्ड मशीन, पेपर उसमें से कनेक्टेड आने लग गया है। एक तरफ से व्हाइट शीट डालते हैं और दूसरी तरफ से ये जो लाइंड शीट्स मिलती हैं और इट डिपेंड्स कि जैसे मैथ्स के लिए प्लस वाला चाहिए। सबसे अच्छी बात इसकी है कि जब बच्चे यहाँ पर इसको बनाना सीख रहे होते हैं, इन कॉपियों को बनाना सीख रहे होते हैं, उनको यही कॉपियां इस्तेमाल करनी है अपनी स्टेशनरी के, तो हम अपने बच्चों को यही कॉपियां प्रदान करते हैं तो वो ले हैं और ये एहसास उनको कि यस हमारे केंद्र में जो बनाई है वो एक MSME यूनिट को हम सपोर्ट करने आ रहे हैं। जैसा कि मैंने शुरुआत में बताया था कि ये जो सेंटर है हमारा इसमें करीब करीब 15,000 इस सेंटर में। ये देखिए सर, This NSIC, my notebook, और ये स्टेशनरी जो आप देख रहे हैं एडमिशन फॉर्म से लेकर के ज्वाइनिंग फॉर्म बच्चों के एडवर्टाइजमेंट मटेरियल ये सारा हमारा यहीं पर होता है। बेसिकली ओपी सिंह जी इसके कहते हैं आम के आम गुठलियों के दाम सर। हाँ जी, आप ट्रेनिंग भी इम्पार्ट करते हैं, लोगों को सिखाते भी हैं और अपनी जो रिक्वायरमेंट है
चाहे वो नोटबुक्स की हो, चाहे वो ब्रोशर्स की हो, चाहे वो एप्लीकेशन फॉर्म्स की हो, वो भी आप साथ साथ वो भी कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि आपके इस इनिशिएटिव को देख के कई सारी एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस भी आपके साथ आएंगी जो ये मशीन तो जरूर लगाना चाहेंगी, क्योंकि किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में इससे बढ़िया फायदा क्या हो सकता है। और इस समय मैं अपने साथी पार्टिसिपेंट्स को भी ये बताना चाहूंगा, ओपी सिंह जी इसको बोलिएगा जरा मशीन रोक दे, एक मिनट मशीन रोक दीजिए क्योंकि बात में डिस्टर्बेंस आ रही है। मुझे याद है कि हमने जब एक साउथ अफ्रीका में एक इंक्यूबेशन सेंटर लगाया था उनकी सरकार के कहने पर, तो हमने वहां पर भी एक कंप्लीट रेंज ऑफ प्रिंटिंग मशीनरीज वी हैड गिवन, और उससे पहले वो सारी मशीनरी इंपोर्ट करते थे इटली से या जर्मनी से। और जब हमने वहां पर इंक्यूबेशन सेंटर लगाया तो जाहिर है कि हम तो इंडियन एमएसएमईज की मशीन लेके गए थे, और हमारी मशीन्स को देखने के बाद उनका यह कहना था कि इससे सस्ती और टिकाऊ मशीनरी हमने आज तक नहीं देखी, क्योंकि जर्मनी और इटली की जो मशीन्स थी हमारे से कई गुना ज्यादा एक्सपेंसिव थी, और उनके इंजीनियर जरा सी गलती के ऊपर, जरा सी डिफॉल्ट के ऊपर उनके इंजीनियर के आने की जो दिक्कत थी और कॉस्ट थी वो हिंदुस्तान के मशीन के मुकाबले कहीं अधिक थी। और मुझे बड़ा गर्व से मैं आप सभी को बता रहा हूं कि हमारे जो मशीन्स थी, इंडिया की दी हुई मशीन्स, वो सालों साल तक बिना किसी प्रॉब्लम के वहां चल रही थी। तो बहुत अच्छा इनिशिएटिव है ओपी सिंह जी ये आपका, और मुझे यकीन है कि आपके इस प्रोजेक्ट को देखकर कई सारे और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस भी प्रभावित होंगे, और बाकी प्रोजेक्ट्स तो वो लगाएंगे ही लगाएंगे स्किलिंग के और एंटरप्रेन्योरशिप के लिए, प्रिंटिंग जरूर लगा लेंगे। जी आगे बढ़िए। सर एक चीज मैं इसमें और बताना चाहता हूँ कि हमें बहुत से स्कूलों और यूनिवर्सिटी से उनके स्टेशनरी बनाने के लिए भी कॉमन फैसिलिटी सर्विसेज में जॉब वर्क मिलता है। ओके वेरी गुड। और वो हमारे यहाँ से कहते हैं कि हमें इस तरह का क्या कॉपी बना के दे सकते हैं, वो इतने इससे प्रभावित होते हैं जब भी हमारे केंद्र में वो आते हैं यहाँ पर हमारी सुविधाओं को देखने के लिए, तो वो खुद ही अपने आप इतने उत्साहित हो जाते हैं कि भाई हमें इतनी 1000 क्वांटिटी में क्या बना के दीजिए या 2000 या 5000 इस तरह की जॉब वर्क, यहाँ तो हमारे बच्चों को सीखने का भी मौका मिलता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी। अब मैं दूसरे एक प्रोजेक्ट की बात कर रहा हूँ, नेल मेकिंग। तो वायर नेल मेकिंग, तो वायर नेल मेकिंग के अंदर इसमें बेसिकली एक छोटी सी मशीन है, बहुत इजी टू ऑपरेट है, और 2 HP की मोटर है इसके अंदर। इसमें डाई और वाइस, तो जो डाई होगा वहां से ये वायर निकलते हुए आएगा, वॉइस में जितनी जरूरत है उतने ही वो उतना ही कट करेगा, और कट करने के बाद यहाँ पर हम इसको इकट्ठा कर लेते हैं, उसको ड्रम में ले जाके रोटेट करते हैं, एंड आफ्टर दिस इसको शाइनिंग आती है। तो आप देखें यहाँ पर कुछ मेरे पास डिफरेंट काइंड के नेल्स यहाँ रखे हुए हैं जो इस मशीन से बने हुए हैं। ये देखिए डिफरेंट काइंड ऑफ नेल्स हैं सर, इनका शेप, इनका जो साइज है, डिफरेंट काइंड ऑफ साइजेस यू कैन मेक इट। और आजकल आपने देखा होगा कि मार्केट में छोटे छोटे पैकेट्स आते हैं, उसमें डिफरेंट साइज के नेल्स होते हैं, 5 रुपए से लेके 10 रुपए 20 रुपए स्काई। तो ये प्रोजेक्ट्स हैं, बहुत ही इजी टू ऑपरेट हैं, बहुत वायबल है, और एम्प्लॉयमेंट के लिए बहुत बहुत अच्छे प्रोजेक्ट है, उसको एड्रेस करने के लिए ये सारी चीजें। ये सर जब आप यहाँ हुआ करते थे तो यहाँ यूनिवर्सिटी के साथ आपने एमओयू साइन किया था, तो वो मुझे याद दिला रहा है कि आपका फोटोग्राफ यहाँ पर भी लगा हुआ है। आपने जो बात करते सेटिंग ऑफ लेवल्यूड बिजनेस इंक्यूबेटर फॉर एंटरप्रेन्योर डेवलपमेंट NSI channel with the EME center, military. I remember we had got a sanction for them to set up an incubation center in Secunderabad, in Hyderabad, for largely training the people who have come from the armed forces, those who have retired, their children, their war widows, and all of them, so that we give them another chance to do something in life. Yes, sir. This all the efforts of all, आपने जो किए हैं वो सब
ये वुडवर्क भी दिखाइए इनको कि ये मशीन्स को आप सिग्नल देखिए क्योंकि आपका सिग्नल फ्लड कर रहा है। हाँ जी अच्छा सिग्नल तो भी आपको एक मशीन में लेके जाकर आपको बताएंगे कि हमारे यहाँ पर जो जो बेंचेस बनते हैं और जो टेबल्स हैं क्लासरूम जो फर्नीचर यूज होता है वो हमारे यही बनता है। ये सर सैंडी लैब में बहुत रेलिवेंट है और मशीनें लगी हुई हैं क्लास में और साथ में बेंचेस हैं। ओपी जी आपका वीडियो ठीक नहीं आ रहा है, जरा थोड़ा सा स्टेबल करिए उसको। हेलो ओपी जी आपका वीडियो नहीं आ रहा है ठीक। नितिन इसको जरा ठीक करो भाई। हेलो टेक योर टाइम बट सेट इट राइट। नितिन OP, your voice is not coming. Yes, sir. No, sir. Sir, please. Video stable kariye jara. Yes, sir. Sir, haan. Sir, now we are in the apparel incubator. Okay. जहाँ पर सायरा मैम हैं और वो बताएंगे कि क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए हैं NSIC ने अभी अप्रैल इंक्यूबेटर में। यहाँ पर करीब करीब हम 200 बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं और 20 प्लस प्रोग्राम्स हैं। ये बच्चों के बनाई हुई कुछ एक्सेसरीज हैं जो रखी हुई हैं और सायरा मैम अब आप प्लीज सायरा मैम प्लीज देखो। थैंक यू सर। वेलकम टू अपैरल इंक्यूबेटर। जैसे कि हम सब जानते हैं कि हर औरत का एक ख्वाब होता है कि वो अच्छा दिखे और सिर्फ औरत का ही नहीं आजकल तो आप देखिए मेल जेंडर्स भी ऐसे हैं उन्हें लगता है कि वो हैंडसम लगे स्मार्ट लगे तो इन सब में हमें जरूरत होती है एक अच्छे डिजाइनिंग और डिजाइनिंग हाईली जो हमारी पर्सनैलिटी को जो शो करता है वो है हमारे ड्रेसेस। सबसे ज्यादा जो हमारी पर्सनैलिटी पे असर डालते हैं वो होते हैं ड्रेसेस। तो जैसा कि सर ने बताया कि अपैरल इंक्यूबेटर है और अपैरल का मतलब ही गारमेंट आउटफिट अटायर है। उसी से रिलेटेड हमने यहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज लॉन्च किए जो करीबन 20 से भी ज्यादा है और जिनकी ड्यूरेशन 4 वीक से लेके 1 साल तक। इसमें हमारे पास कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जो बच्चे कुछ 10th pass 12th pass आते हैं और उस तरह से फिर हम इनका एडमिशन लेते हैं। कोई उसमें इंटरेस्ट नहीं होता लेकिन हाँ हमारा बस ये होता है कि बच्चा 12th pass होना चाहिए या 10th pass उसके बाद सारी स्किल ट्रेनिंग हम उन्हें देते हैं। जैसा कि आप मेरे बैग पे देख सकते हैं ड्रेस एक देखिए ये ड्रेस है इंडियन ड्रेस और एक कहावत आपने सुनी होगी व्हेन यू लुक गुड यू फील गुड व्हेन यू फील गुड यू डू गुड। तो ये बहुत डालता है हमारी पर्सनालिटी पे व्हेन यू लुक गुड। एक और ड्रेस है मेरे पीछे ये वेस्टर्न ड्रेस है कंप्लीटली डिजाइन बाय आवर स्टूडेंट। बिल्कुल पूरा इसका डिजाइनिंग स्टिचिंग एवरी पार्ट ऑफ देखिए ये सारी इतनी बारीकी से सारे प्लीट्स डाले हैं ये सब हमारे बच्चों ने किए जो यहाँ पर सीखने आए हैं। और जैसे कि आप जानते हैं फैशन डिजाइनिंग और हमारे यहाँ अपैरल इंक्यूबेटर और कैट डिजाइनिंग टेक्सटाइल डिजाइनिंग अपैरल मर्चेंडाइजिंग इसके अलावा होम फर्निशिंग है
और प्लस हमारे यहाँ बहुत सारे ड्रेसेस, बहुत सारे डिजाइन है, एक कोर्स है। अब आप देखिए इसमें हमारा पहला है फैशन डिजाइनिंग, तो हम इसको स्टार्ट करते हैं, क्योंकि अक्सर प्रॉब्लम होती है कि बच्चे जानते नहीं ड्राइंग कैसे कर, तो उसमें मुश्किल होती है कि बच्चों को सिखाना। तो हमने यहाँ पर देखिए मेजरमेंट के साथ फिगर बनानी बताई, एक्यूरेट स्केल लिया, प्रॉपर साइजेस बताए। देखिए हैंड का है ये, नी इसका, एल्बो, पाम, नी, फीट, सारे एक्यूरेट मेजरमेंट दी। उसके बाद बच्चे इसको कन्वर्ट करते हैं स्टिक फिगर में। सी उन्हीं मेजरमेंट को रिपीट किया, फिर उसके बाद इसको करते हैं फ्लैश फिगर में। ये देखिए ये फ्लैश फिगर बने, और इस फ्लैश फिगर को ड्रेप किया विद द ड्रेस। अब ये सब ड्रेसेस जो बनाए, इनकी प्रिंटिंग, इनकी डिजाइनिंग, इनके कलर, इनके स्टाइल्स, इसके लिए हम और सब्जेक्ट्स को अभी डिस्कस करते हैं। देखिए इसमें हमने क्या करा है कि कलर की नॉलेज दी बच्चे को, हमने डिजाइन बनाया कि उसको चेक बनाना है, पॉलका डॉट्स बनाना, और इन चेक और पॉलका डॉट्स को ड्रेस में कन्वर्ट करिए। तो इस तरह उसको कलर और डिजाइन की नॉलेज आई, और उसको प्रैक्टिस भी हुई कि हम अगर बनाए तो वो बना दें, टॉप बना दें, और इसका चेक का बना दें लोअर पार्ट स्कर्ट। इसी तरह हम डिजाइन आइडियाज भी करते हैं। डिजाइन आइडियाज में हम क्या करते हैं कि हम कुछ नेकलाइन देते हैं और उनसे कहते हैं कि ये इतनी तरह की हमारी इंडियन नेकलाइन है, कुछ वेस्टर्न है, और अब इनमें से वो खुद अपना क्रिएट करते हैं, और क्रिएट करने के बाद भी उनकी डिजाइन बड़ी जबरदस्त होती है जी। अब देखिए जैसे ये है हमारा योक्स बनाए, डिफरेंट योक, क्योंकि एक अलग पीस होता है योक फैब्रिक में जो हाईलाइट करता है हमारे ड्रेसेस को, तो उसको बनाना बताया इसके डिफरेंट स्टाइल। फिर इन्होंने अपने ओन किए, तो उसमें थोड़ा बहुत वेरिएशन एक्चुअली क्या है किसी भी डिजाइन। अब देखिए ये ड्रेस बनाया है उसी तरह वेरिएशन डालकर। ड्रेस एक्चुअली क्या है कि आप डिजाइन बहुत सारे वेरिएशन से कर सकते हैं, और डिजाइनिंग में वेरिएशन ही चाहिए होती है, और अगर नॉलेज है आपको बहुत सारे डिजाइन की तो आप अपने और बहुत अच्छा क्रिएट कर सकते हैं। उसी में ये देखिए हम एक तो और करते हैं कि जैसे जाहिर है बच्चा फैब्रिक या डिजाइन बनाएगा और ड्रेस बनाता है तो एसेसरीज की भी जरूरत हो, तो इस तरह उसमें हमें बटन्स, ये देखिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ बटन्स हैं, लेसेस हैं, और ये फैब्रिक है, इनका कलेक्शन करवाते हैं, और कलेक्शन करवाने के बाद इनको नॉलेज दी जाती है कि इनका नाम क्या है और इनके क्या मार्केट कॉस्ट है, किस मार्केट में अवेलेबल है। जैसे कि मैं आपको ये दिखाती हूँ, ये शिफॉन आप देख सकते हैं, नॉर्मली हम घर में जानते होंगे शिफॉन एक या दो तरह की, लेकिन आप देखिए यहाँ करीबन 12 तरह की वैरायटी, 12, 16, और इसके अलावा भी है। ये देखिए जेंट्स में भी हम गैबर्डीन का लिया है, जेंट्स के सूटिंग मटेरियल है, सब जानते हैं गैबर्डीन कपड़ा पेंट का होता है, मेंस फीमेल सब दोनों पहन सकते हैं। तो इसमें कितनी वैरायटी है और ये कहाँ पर अवेलेबल है और क्या रेट में, ये सब नॉलेज बच्चों को दी जाती है थ्रू मार्केट सर्वे। वो लोग लेकर आते हैं, फिर हम उनको बताते हैं कि इस फैब्रिक को ये कहेंगे और इसका कंटेंट क्या है। अब देखिए हमारा उसी से आता है, जैसे क्योंकि हमने फैब्रिक बनाया और हमने ड्रेस डिजाइन किया, अब हमें उसे एक्यूरेट मेजरमेंट्स पे कट भी करना है, तो हमें चाहिए ड्राफ्टिंग। हमने क्या करा है, पूरा मेजरमेंट लिया, देखिए मेजरमेंट लिया, ये पैटर्न बनाया,
अब इस पैटर्न को हम डायरेक्टली कट करते हैं कपड़े पर और कपड़े से फिर तैयार एक डिजाइनर ड्रेस। हमारा एक और भी कोर्स है अपैरल मर्चेंडाइज। अपैरल मर्चेंडाइजिंग में एक्चुअली बहुत सारे सब्जेक्ट तो यही होते हैं जो हमारे फैशन में, लेकिन इसका एक कोर पार्ट है वो है हमारा लेआउट एस्टिमेशन और कॉस्ट। देखिए मैं यहां से शुरू करती हूँ, सर प्लीज हेल्प मी। ये ड्रेस का एक डिजाइन बनाया कुर्ती का, कुर्ती के उसी डिजाइन को यहाँ बनाया पैटर्न, और जो अपैरल मर्चेंडाइजिंग का एग्जैक्टली कोर चीज है वो है ये है लेआउट। इसी बिल्कुल ड्रेस को हमने लेआउट बनाया कि हम कैसे कहां से स्लीव निकालेंगे, कहां से फ्रंट और बैक निकालेंगे हम, प्लस नेकलाइन की पट्टियां कहां से निकालेंगे। और इसी के साथ साथ इसी ड्रेस की कॉस्ट शीट, और इसमें ये कॉस्ट शीट है ये देखिए, और ये स्पेसिफिकेशन शीट है, ड्रेस का पूरा डिटेल्स दे दिए इसमें कि हम कितना कपड़ा इसमें यूज किया, कितना क्या कॉस्टिंग आई, लेबर कितना गया, इलेक्ट्रिसिटी कितनी गई, ट्रांसपोर्टेशन क्या गया, एक धागा जो इसमें यूज हुआ उसकी क्या कॉस्ट थी, और उसके अलावा फैब्रिक कितने मीटर लगा वो कितना, अगर इसमें बुकरम यानी एसेसरीज हमने लगाई वो कितने की, बटन भी अगर हमने कोई यूज किया वो क्या कॉस्ट है। तो ये अपैरल मर्चेंडाइजिंग का पार्ट है जिससे बच्चा ट्रेडिंग सीखता है, और आज मर्चेंडाइजिंग में बहुत अच्छा कमा रहे हैं हमारे बच्चे। जो हमारे बच्चे यहाँ से पास आउट करके गए एज ए मर्चेंडाइजर लगते हैं, और उन लोग को बहुत अच्छी सैलरी मिलती है, और अपना भी जॉब अपना भी खोले हुए हैं वो लोग, बड़े अच्छे बाइंग हाउस है। सर अगर आपको याद हो तो नुपुर है हमारे यहाँ, उसने बहुत अच्छा बाइंग हाउस खोला है नोएडा में, और उसका टर्नओवर बहुत अच्छा है सर, बहुत अच्छा उसने किया हुआ है। इसके अलावा सर हमारे पास और है देखिए एक सब्जेक्ट एम्ब्रॉयडरी, क्योंकि फैब्रिक एम्बेलिशमेंट की बात आती है तो उनको सजाने के लिए हमें बहुत सारी चीजों की जरूरत पड़ती है। जैसे हम शुरू करेंगे वहां से सर, देखिए ये है हमारी बेसिक एम्ब्रॉयडरी, बेसिक टाके, बेसिक स्टिचेस बिल्कुल, जिसमें बच्चे टांके से सीखते हैं सुई के जैसे कच्चा डालना, और उसके बाद बच्चे जो है हमारे और हमारे डिजाइनर वो सीखते हैं। देखिए सर वो जी ये देखिए इसी सबसे खूबसूरत आज का लेटेस्ट डिजाइन है, क्योंकि इसमें मिरर आज की बहुत डिमांड है हमारे ड्रेसेस में, हम लेने जाएं मार्केट में तो बहुत महंगे मिलते हैं, और इसको हम खुद से जान जाएं तो कितने पैसे बचा लेंगे। एक सूट पे अगर हम खुद कर लें तो अपना डिजाइन होगा, एक अलग यूनिक होगा, प्लस हमारे पैसे की सेविंग होगी। इसके अलावा हम कुछ ट्रेडिशनल एम्ब्रॉयडरी भी सिखाते हैं। ट्रेडिशनल में देखिए सबसे पहले मैं आपको बताऊं कशीदा कारी है, ये कश्मीर की होती है, चेन स्टिच इसका बिल्कुल ट्रेडिशनल स्टिच है, इसके मोटिव्स भी फूल के होते हैं, फूल तमाम फूल बने होते हैं, और बहुत भरा भरा सा डिजाइन रहता है, आपने अक्सर कश्मीरी सूटों पे दिखा हो। इसके अलावा एक और ट्रेडिशनल एम्ब्रॉयडरी है जिसको हम शेडो वर्क कहते हैं, ये शेडो वर्क लखनऊ का होता है, लखनऊ में मोस्टली आपने देखा हो कुर्ते जेंट्स लेडीज दोनों के, और उसमें इस तरह का आपने ट्रांसपेरेंट वर्क देखा होगा, और ये अक्सर ट्रांसपेरेंट पर ही होता है, इसका ट्रेडिशनल ही ये स्टाइल है कि ट्रांसपेरेंट कपड़े पर हो। इसके अलावा अगर एम्ब्रॉयडरी की बात करें और हम पंजाब की बात ना करें तो भी गलत होगा। देखिए ये फुलकारी है पंजाब की, मल्टी कलर होती है, कच्चे रेशम से बनती है, और ये पूरा हाथ का काम है जो हमारे स्टूडेंट्स ने बनाया है। इसके अलावा ये बिहार की सूजनी है, इसके आपके हमारे घरों में क्विल्ट्स होंगे, हल्की रजाइयां एसी के दरमियान जब एसी चलता है थोड़ा हल्की गर्मी होती सर्दी होती है तब ये क्विल्ट्स वगैरह यूज करी जाती है, तो ये वहाँ की ट्रेडिशनल एम्ब्रॉयडरी है जो हर घर में होती है, और हमारे यहाँ तो बड़ी रेयर होती है, और हम लेने जाते हैं क्विल्ट तो बड़ी महंगी मिलती है,
और वो लोग घर घर का बच्चा जानता है, और यहाँ हम भी कोशिश ये करते हैं कि हमारे बच्चे भी ऐसा हुनर सीखे, और इस हुनर को सीखने के बाद क्विल्ट बना ले तो देखिए कितना अच्छा बिजनेस कर सकते, पूरा अपना एक क्विल्ट बहुत आसानी से करीबन 3 दिन में बन जाता है पूरी क्विल्ट हाथ से, और इसके पैसे इतने अच्छे मिलते हैं ना, आप खुद भी जानते होंगे अगर आपने खरीदी होगी, और ये मशीन के थ्रू भी होती, मशीन के थ्रू तो एक ही दिन में बन जाएगी, कुछ ही बल्कि आधे दिन में जी। इसी तरह देखिए कुछ हमारे और एम्बेलिशमेंट है, इसमें हमने मिरर वर्क करा है, और ये देखिए मोती का काम है जिसे हम जरदोजी कहते हैं, ये अड्डे पे बैठकर किया जाता है, बड़ा सा अड्डा होता है उसपे लगता है, और मोती बहुत बारीकी से बनाए जाते हैं इसमें। और जब एम्बेलिशमेंट की बात आई है तो मैं आपको एक और चीज बताऊं कि हमारे यहाँ टेक्सटाइल प्रिंटिंग का बहुत अच्छा कोर्स है, ये देखिए जिसमें हम स्क्रीन प्रिंटिंग करते हैं, ब्लॉक प्रिंटिंग और स्प्रे प्रिंटिंग, ये 3 प्रिंटिंग हम बच्चों को सिखाते हैं। इसमें बच्चे क्या है कि देखिए आपको भी दिखाई, इन्होंने प्लेन उसमें कुशन कवर पे बनाया, और यहाँ इन्होंने ब्लॉक को थोड़ा सा हाईलाइट कर दिया, ब्लॉक देखिए ब्लॉक इस तरह के होते हैं, ये ब्लॉक है हमारे, इसके थ्रू बच्चे कलर में से डैप करते हैं और ऐसे प्रिंट कर देते हैं, बहुत इजी है, बहुत इजी होता है। इसके अलावा देखिए ये स्क्रीन बिल्कुल एक ही कलर में बनाई है बच्चे ने, और इसको इस तरह उन्होंने किया है, और बहुत सारी चीजों में बच्चे बनाते हैं, ये भी कुशन कवर है हमारे, ब्लॉक प्रिंटिंग है, स्क्रीन भी बच्चे हमारे अपने हाथ से बनाते हैं, देखिए ये स्क्रीन है हमारी, ये मैनुअली बनी है, ये सब पेंटिंग ये सब डिजाइनिंग बच्चों ने हाथ से किए, ब्रश से किए, एनामेल पेंट से किए, ये डिजाइनिंग बच्चे ऑन पेपर करते हैं पहले, फिर ये फाइबर ग्लास है ये वाला, इसके ऊपर बच्चे डिजाइनिंग, और फिर इसको कपड़े पे प्लेस, Nitin, can you look into that? The video is gone. I think, sir, they will be back soon. I think they are using the SIM, basically basic data. If they connect to Wi-Fi, then definitely the quality would be better. I agree. But let me take this opportunity in sharing with you that even these courses of which Madam was telling, there are several cases of success which I remember, that there were even housewives who came forward to have these courses done. And there were several who approached our Honorable Minister at that time. Ki, sir, hamare ko, Nitin ji, are you ready? Then I'll stop. Nitin? Sarah ma'am, can you unmute yourself? Hello? Nitin, are you there? Sir, 2 minutes only. Okay. Yeah, we are ready. We are moving on. Yes, sir, I am there, sir. But give me, sir, just give me 2 minutes, sir. Okay. Amanji, what I was sharing with you, that we had various housewives who came forward and wanted these courses to be, they would like to undergo. And the change which we saw in them, the complete change which we saw in them was truly amazing. I remember a housewife who, you know, got trained with us and then finally set up her own boutique. And we every time we used to meet the parliamentarians, they used to say, bhai,
ऐसा ही एक सेंटर आप मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी लगाओ. तो एक बार ऐसा हुआ कि वी हैड अ होल बैच ऑफ द पार्लियामेंट्री कमेटी विच विजिटेड अस इन एंड द कैंपस वेयर वी आर हैविंग दिस इंक्यूबेशन सेंटर दे केम ओवर हियर. वेल शी इज देयर, आई विल नरेट इट लेटर. जी मैडम प्लीज आप शुरू करिए. जी सर, जैसे कि हमारा डिसकंटिन्यूएशन हो गया, सॉरी फॉर इट. अभी ये हमारी स्क्रीन है जिसमें बच्चों ने डिजाइन बनाया है, और ये डिजाइन पहले पेपर पे बनाते हैं, उसके बाद फिर इस पे फाइबर ग्लास पे कन्वर्ट करते हैं, फिर उसके जो एक्स्ट्रा पार्ट है उस पे इनेमल पेंट से कोटिंग करते हैं, और ये पार्ट हम अपना वैकेंट रख देते हैं जहां पर डिजाइन है. और इसके अलावा फिर हम यहाँ कलर रखते हैं और उसको स्क्वीज आउट करते हैं, वाइप आउट करते हैं कलर को इस तरह से. तो ये जितना हमारा ट्रांसपेरेंट एरिया है, मतलब जहां पर एनामेल पेंट नहीं है, वहां से डिजाइन फिल्टर होकर कपड़े पर आता है. तो जैसे कि आपने ये देखा, ये एक डिजाइन, दूसरा डिजाइन है, ये स्क्रीन दूसरी है, बिल्कुल इस तरह से कलर फिल्टर हो जाता है. अब हम चलते हैं दूसरे अपने कोर्स की तरफ. ये है हमारा रीमेकिंग यूज्ड गारमेंट, और ये देखें आप, जैसे रीमेकिंग से समझ आ रहा होगा, ये हमने एक शर्ट से एप्रन बनाया. शर्ट का बैक निकाल दे, जेंट शर्ट है सर, आइडिया घर पे भी दे सकते हैं आप. बैक निकाल दिया और हमने सिर्फ एक पट्टी एड ऑन करी यहाँ पर साइड पर, कुछ नहीं हमने इसमें किया, बटन्स इसी तरह रखे, कॉलर इसी तरह है. देन इसको हम पूरा गले में ऐसे डालकर पूरा ऐसे एप्रिन की तरह यूज कर सकते. रीमेक शर्ट्स हमारी बहुत सारी ऐसी होती जेंट्स की जिनका कुछ यूज नहीं होता है, कई बार छोटे से डॉट की वजह से हम नहीं पहनते, पड़ी रह जाती है. इसी तरह डेनिम का रीयूज, ये डेनिम का अपर पार्ट है, एज यू कैन सी ये बेल्ट एरिया है, हमने इसमें और ऐड करी कुछ पॉकेट्स, ये एड ऑन करी और इसको हमने बना दिया एक टेक्नीशियन बेल्ट, या हम इसे एक ब्यूटिशियन के लिए भी यूज कर सकते. सी यू कैन पुट इट अराउंड योर वेस्ट, और यहां पर यू कैन पुट टूल्स आइदर ब्रशेस, अगर आर्टिस्ट हैं तो ब्रश रखिए, तो देखिए इसको बना सकते हैं आप. इसी तरह हमने कुछ मैगजीन होल्डर बनाया, और इसके अलावा हमने इसी से देखिए एक फ्रॉक बनाया, एक शर्ट से, जेंट शर्ट से हमने एक प्रीटी फ्रॉक बना दी, सिर्फ कट किया, एक कुशन बनाया, एज यू कैन सी, और हमने डेनिम से कुछ बैग भी बनाया, ये देखिए. ये सिर्फ हमने बैक पार्ट को लिया जिसमें साइड पॉकेट भी होती है, बैग भी होती है, इसी को बनाकर हमने इसमें सिर्फ इसके स्ट्रैप्स लगा दिए, और एक छोटे से फैब्रिक से हमने देखिए बड़ा स्मार्ट सा हेयरबैंड बनाया. ये बहुत स्मार्ट है, आजकल बहुत फैशन में है, गर्ल्स, कॉलेज की गर्ल्स बहुत पसंद करती हैं इसको. इसी तरह कुछ बैग्स बनाए, और भी हमने कपड़े के क्विल्ट से इस तरह से, और छोटी छोटी किट्स भी हैं. अब आइए हमारे दूसरे आर्ट एंड क्राफ्ट, इसके नाम से ही समझ में आएगा ये आर्ट है और क्राफ्ट है. इसमें बहुत सारी ट्रेंडी चीजें ली हमने, जैसे ये हमने पेप्सी की बॉटल से बनाया, पेप्सी की बॉटल आप बैक से समझ आएगा. ये हमने ली और इसका छोटा सा पार्ट काट कर ये हमने एक मेल और एक फीमेल फेस बनाया, और इसमें हमने ये वो यूज करी है क्ले, और इसको हम वॉल पीस की तरह बना सकते. इसी तरह हमने कुछ ये लैम्प शेड बनाया जूट से, ये देखिए. ये सब छोटी छोटी चीजें जिनका कुछ ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, लेकिन हम बनाकर बहुत अच्छा सेल आउट कर सकते. आप ये देख सकते हैं हमारा पेन होल्डर है. मैम सॉरी टू इंटरप्ट यू फॉर अ सेकंड मैम, थोड़ा सा और प्रैक्टिकल बच्चों को समझाने के लिए
यूथ को एम्पावर करने के लिए, आप थोड़ा सा हमें गाइड कर सकेंगे? जैसे जूट का लैंप का आपने अभी दिखाया, तो उसका कॉस्टिंग क्या आया होगा एक बनाने के लिए, और उसका सेलिंग प्राइस कितना हो सकता है, सो दैट थोड़ा अनुमान यूथ को लग सके कि वो इस तरह के प्रोडक्ट बना के प्रॉफिट कितना कमा सकेंगे। डेफिनेटली सर, देखिए ये जो जूट का लैम्प शेड है, इसकी कॉस्टिंग तो मुश्किल से शायद 10 रुपए होगी, क्योंकि हमने जो जूट मंगाया था वो सिर्फ बड़ा एक गोला आया था, जिसमें हमने ये 25 रुपए में 2 बनाए, और बल्कि और थोड़ा सा बच भी गया हमारे पास, और हमने इसको बलून के ऊपर थोड़ा सा एक फेविकोल लगाकर इसे बना लिया। तो अगर हम मैक्सिमम बिल रेज किए तो 12 रुपए हो गया, अगर इसमें हम एक होल्डर तो हार्डली शायद 10 to 15 rupees का मिलता है लगा दें, और एक वायर तो मुश्किल से अगर इसकी कॉस्ट आएगी तो 50 रुपए जाएगी, और मार्केट में अगर मैं इसको लेने जाऊंगी तो 200-250 रुपए का मिलता है। अमन जी, आपने बहुत ही रेलेवेंट क्वेश्चन पूछा, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्योंकि ये जानना बहुत जरूरी है। मैं आपको, आपने इस बात के बारे में, मैंने मुझे याद आ गया, हम अक्सर मंदिर में जाते हैं तो डोना इस्तेमाल करते हैं, पत्तल इस्तेमाल करते हैं, ये जो डोना बनता है ये शायद 1 paisa ya 2 paise का बनता है, और जब अल्टीमेटली जाके बिकता है तो शायद 8 या 10 paise का बिकता है जी। इसी तरह से अगर हम बात करें, ये जो बिस्किट्स की बात कर रहे थे ओपी सिंह जी, मुझे याद है हमारे पास जब जलान साहब हमारे सेक्रेटरी होते थे तो वो कुछ उद्यमियों को मिले जो हमारे यहाँ से ट्रेनिंग लेके गए, तो एक बच्चे ने बोला सर बड़ा आसान है, मेरे बिस्किट 150 रुपए के बनते हैं, उनकी लागत मेरी शायद 140 या 150 रुपए आती है, और मैं आसानी से उसको 300-350 रुपए का बेचता हूँ। जस्ट सी द मार्जिन विच आर देयर। बेसिकली आपको चाहिए क्या, आपको सबसे पहले चाहिए अपनी निष्ठा कि मुझे कुछ करना है, उसके बाद आपको सिर्फ एक्सप्लोर करना है कि मैं कहाँ से जाके सीख सकता हूँ या सीख सकती हूँ। और ऐसे जो भारत सरकार के संस्थान है, जैसे NSIC है, ऐसे संस्थान और ऐसे, मैं कहूंगा कि ऐसे अध्यापक जैसे कि मैडम हैं या ओपी सिंह जी हैं या राजीव नाथ जी हैं, ऐसी संस्था में ऐसे कमिटेड लोग जब मिलते हैं तो किसी भी जगह का, किसी भी देश का केवल कायाकल्प ही हो सकता है। जी मैडम, आगे चलिए। थैंक यू सर। जी सर, अब हम चलते आगे। देखिए ये कुछ शीट है जो वॉलपेपर बच्चों ने खुद बनाया, मतलब देखिए सर शीट पर अपने आप उन लोगों ने सिर्फ धागे से एक धागे को ऐसे रोल करा, कलर में डिप किया और टेक्सचर दे दे, और वॉलपेपर बनाए सर इसके बहुत, एज यू कैन सी कितना अच्छा कलर वगैरह किया। तो वॉलपेपर देखिए मार्केट में कितने महंगे हैं, तो वो बच्चे शीट लाकर अपने आप कलर करें। इसके अलावा सर ये कुछ टूल्स है जो हम जरूरत इसमें यूज करते हैं अपने सारे कोर्स में, इस तरह के सारे टूल्स की रिक्वायरमेंट हो, ये सारे टूल्स हैं हमारे, कलर की जरूरत होती है हमें, हर तरह के इक्विपमेंट की होती है, ये सब यहाँ मौजूद हैं। अब हम आते हैं अपने गारमेंट कंस्ट्रक्शन, जो हमारा सबसे इम्पोर्टेंट है। देखिए हमारा गारमेंट में जो जो कुछ अभी तक हमने डिजाइन किया उसको प्रैक्टिकली देखें, हम स्टार्ट करते हैं एप्रन से। एप्रन बनाया है जो बेसिकली हम डिजाइनिंग स्टार्ट करते हैं ऑन क्लोथ, तो एप्रन से शुरू करते हैं स्टिचिंग, क्योंकि स्टिचिंग में सर हमारे पास बच्चे ऐसे आते हैं जिन्हें मशीन कभी देखी नहीं हो, तो हम उन्हें मशीन भी उसी तरह से भी मैनेज करना बताते हैं। और आप यहाँ देखेंगे अगर एक रेंज है हमारे कपड़ों की, जो हमारे स्टूडेंट्स ने बनाई है, बिल्कुल बेसिक से शुरू करते हैं। देखिए बेबी फ्रॉक से सिंपल, बिल्कुल बिल्कुल सिंपल स्टेप्स बताते ताकि उनको पहले फिनिशिंग आ जाए, पहले वो परफेक्ट हो जाए स्टिचिंग में, मशीन हैंडल करना आ जाए, लेटर ऑन फिर हम उन्हें फीमेल ड्रेस पे लाते हैं। ये देख सकते हैं आप कुर्ती बनाई हुई है बच्चों ने, सिंपल कैजुअल कुर्ती है इस तरह से, फिर कुछ वेस्टर्न टॉप भी, ये देखिए मैं निकाल के दिखाती हूँ, ये वेस्टर्न है वन स्लीव के साथ,
इसी तरह कुछ और वेस्टर्न बनाए बच्चों ने यहाँ पर। मैडम जैसे अमन जी ने पहले पूछा था, आप ये जरूर बताइएगा कि आपके यहाँ जब ये ड्रेस बनाई गई तो उसकी कितनी लागत आई। बिल्कुल सर। So that the youth who which is watching you will get to know कि right what is the margins which they can earn out of it। Definitely सर, ये बहुत important question है। Thank you सर, मैं जरूर अभी बताती हूँ। ये देखिए सर, जैसे गाउन है, ये देखिए, ये एक वेस्टर्न गाउन है, इसमें हमने नेट और सैटन का प्रयोग किया, और नेट के साथ ये प्लेन नेट है, ये एम्बेलिश नेट है। अगर नॉर्मली हम मार्केट में से लेने जाएं इस ड्रेस को तो कम से कम 4000 की मिलेगी, और इसकी जो कॉस्टिंग आई है दैट इज राउंड अबाउट 1200। वंडरफुल। 1200 रुपए। वेरी गुड, स्टिचिंग बच्चों का सर हार्डली 1200 रुपए, और सर इससे भी सस्ता हो जाता है। कई बार हमारी मार्केट यहाँ पर ऐसी है, कुछ हमें कट पीसेस मिल जाते हैं सर। ये देखिए, जैसे हमें एक योक मिल गया बच्चे को, और वो लेकर आए, उसने कहा मैम मुझे एक गाउन बनाना है। उन्होंने कहा ठीक है, प्लेन नेट लेकर आओ, और इसके साथ उसको उन्होंने बनाया है। तो ये तो सर मुश्किल से 650 रुपए में पड़ा। वाओ जी। अब कुछ हम मशीनों के बारे में बता देते हैं सर। प्लीज प्लीज। एक चीज तो माननी पड़ेगी रविंद्रनाथ सर जी एंड मैम, कि एनएसआईसी के पास हर चीज का सोल्यूशन है। अब आप देखें, सोया मिल्क से हम शुरू हुए थे, बाइंडिंग ऑफ द बुक से शुरू हुए थे, और अब हम एप्रल्स पे आ गए हैं। तो जैसे कहते हैं, तीन जरूरतें होती हैं इंसान की, रोटी कपड़ा और तीनों की तीनों रिक्वायरमेंट से रिलेटेड इतने सारे ट्रेड्स हैं जो आप एनएसआईसी ओखला में सीख सकते हैं, इतने अमेजिंग पैशनेट टीचर्स के साथ, आप जैसे मैम एंड ओपी जी जैसे, राजीव जी जैसे, जो लोग इतना पुरुषार्थ कर रहे हैं बच्चों को आगे दिशा देने के लिए। बिकॉज हमारे यहाँ पर काफी पॉपुलेशन है और बहुत सारे SMEs की जरूरत है, बहुत सारे लोगों को सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की तरफ काम करने की जरूरत है। दिस विल मेक देम इंडिपेंडेंट एंड स्टैंड ऑन देयर टू फीट। द यूथ, इफ यू आर 18 इयर्स ओल्ड एंड यू आर वॉचिंग दिस, देन यू मस्ट चूज। इतने सारे आपको आज ऑप्शन मिले हैं, आपको इतनी सारी चीजें बताई गई हैं, आपको इनमें से एक कोई भी जो पैशनेट लगे वो आपको चुनना है, और अगर आप उसमें अच्छे से फोकस करेंगे तो आप बहुत आगे जा सकेंगे। एंड इट्स जस्ट वंडरफुल। आज मैं इतना ज्यादा प्रभावित हूँ, प्रोत्साहित हूँ, मैं आपका आभार व्यक्त करता हूँ कि प्रैक्टिकली आप हमारे को समझा पा रहे हैं कि देखिए ऐसे होता है, आप ऐसे पैसे कमा सकते हैं, आप अपने लाइवलीहुड, इफ यू आर 18 इयर्स ऑफ एज एंड इफ यू आर अ सिटीजन ऑफ इंडिया, यू शुड बी अर्निंग योर ओन मनी, यू शुड नॉट बी डिपेंडेंट ऑन योर पेरेंट्स फॉर योर इनकम। अगर आप 18 साल की आयु के हो चुके हैं, यू आर एन एडल्ट, यू शुड, चाहे आप किसी स्टेट में हैं, चाहे आप यूनियन टेरिटरी में हैं, चाहे आप लड़का हैं, चाहे आप लड़की हैं, अगर आप 18 साल की आयु से ज्यादा हैं तो आपको कुछ ना कुछ काम जरूर करना चाहिए। एंड थैंक यू सो मच मैम फॉर शेयरिंग ऑल दिस विद अस। प्लीज कैरी ऑन, आई एम सॉरी टू इंटरप्ट यू। नो, थैंक यू सर। एज यू कैन सी, ये मशीन है हमारी, जिसको हम अम्ब्रेला मशीन कहते हैं, फुल राउंड मशीन कहलाती है। फुल राउंड इसलिए इसका शटल पूरा घूमता है। जो घर में हम, हमारी ग्रहणियां, हमारी औरतें बहनें यूज करती हैं, वो हाफ राउंड होती हैं। ये फुल राउंड मशीन है, इसका जो शटल है फुल राउंड करता है, और वो हाफ राउंड होती जो घर में। ये फुल राउंड होने की इसलिए होती है कि इसमें बहुत सारे गारमेंट ऐसे होते हैं कि जो थोड़े मोटे होते हैं तो उनको इसमें सिलने में आसानी है। फुल राउंड की इसकी खासियत है। इसके अलावा हमारा एक है जूकी, ये ब्रदर की मशीन है। आप देखिए, ये फुली स्पीड मशीन है, पावर वाली है, इसकी स्पीड बहुत होती है, और बहुत मोटे कपड़े पे चल सकती है, हर तरह के फैब्रिक को ही सिल सकती है, हर तरह के। देख सकते हैं आप वहां पर,
हमारे पास देखिए आप जूकी की मशीनें हैं बहुत सारी, करीबन 25-30 जूकी जो है, या और उसके अलावा हमारे जो हमारी वैसी मशीन है नॉर्मल 200-250 के करीब है, और जूकी की मशीन और भी है हमारे पास, आइए मैं दिखाती हूँ। और हमारे पास एक और मशीन भी है, मतलब किस तरह की मशीन है जिसे हम इंटरलॉक मशीन कहते हैं, क्योंकि फैब्रिक की फिनिशिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कपड़ा सिल लिया, डिजाइन कर लिया, लेकिन उसकी अंदर की फिनिशिंग भी इम्पोर्टेंट होती है, तो उसको किस तरह से हम फिनिश करें अंदर ताकि उसके अंदर धागे वगैरह ना निकले। तो देखिए ये इंटरलॉक मशीन है, ये देखिए इसमें हमारे 4 थ्रेड चलते हैं, ये फुली इलेक्ट्रॉनिक है, इस तरह हम करते हैं। कुछ ड्रेसेस और दिखाना चाहेंगे, ये देखिए ये ड्रेप साड़ी है, ये ड्रेप वाला डिजाइनर है, इसमें बिल्कुल आज की लेटेस्ट डिजाइन, बहुत कॉस्टली है मार्केट में और बच्चों ने इसको बहुत रीजनेबल बनाया है, सिर्फ जॉर्जेट की कॉस्ट है, बाकी सिलने का ले लेते हैं सब पैसा। ये है ड्रेस इंडियन एथनिक, ये है हमारा। और इसके अलावा एक चीज मैं और ऐड करना चाहूंगी, जैसे कि हम सब जानते हैं कि पेंडेमिक से हम बहुत जूझे, उसमें जो भी बीमारियों की प्रॉब्लम रही, लेकिन अपैरल ने इसको भी जोड़ दिया, कोविड की एसेसरीज भी बनाई। एसेसरीज मींस कैप, ग्लव्स, मास्क, और उसका प्रोडक्शन भी किया हमने सर, और कुछ जॉबर भी मिला हमें, हमने उसमें डिस्पोजेबल भी बताए, वॉशेबल भी बताए, और उसके अलावा जो हम यूज एंड थ्रो वाले होते हैं वो भी। ये देखिए यूज एंड थ्रो वाला है, ये मास्क, ये कैप, इसी की तरह ग्लव्स भी बनते हैं जो घर की पॉलिथीन से बना सकते हैं, बहुत यूज की जरूरत होती है हमें तो हम उससे बना लेते हैं। ये वॉशेबल है, ये है हमारे वॉशेबल कैप, मैं अगर इसको यहाँ पहन दिखा देती हूँ पहना कर सर, ये सर वंडरफुल वॉशेबल, और ये फेस मास्क है, इस तरह प्रॉपर सेट बनाए सर हमने, और ड्रेसेस के साथ भी जी, और हमने पैंडेमिक में हमने मास्क बच्चे भी किया, बिल्कुल सर। आइए, वेरी गुड, प्लीज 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 ओपी सिंह जी बैठिए जरा सर। थैंक यू। सबसे पहले तो मैं अपने सभी साथी जो मेरे ICSI के साथ जुड़े हुए हैं देश में विदेशों में, उनकी तरफ से मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूं कि आप लोगों ने इतना अच्छा हमारे को और हमारे पार्टिसिपेंट्स को इतना क्लैरिटी के साथ सारी चीज समझाई। मैडम सायरा का, राजीव नाथ जी का और ओपी सिंह जी का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि आज आपने इतनी मेहनत करी, पूरा दिन मुझे याद है आप सुबह से लगे हुए हैं ताकि द शो मस्ट बी द बेस्ट, एंड ट्रूली इट हैज बीन वन ऑफ द फाइनेस्ट प्रोग्राम्स कंडक्टेड सो फार, इट इज 664th प्रोग्राम विच ICSI इज डूइंग, एंड आई वुड से दिस प्रोग्राम विल स्टैंड टॉल अमंगस्ट ऑल बीइंग कंडक्टेड सो फार। ना केवल कि आपने इतनी अपने मेहनत के साथ इसको दिखाया, इसकी उपयोगिता भी इतनी अधिक है कि जितने मैसेजेस आ रहे हैं वो people have been so impressed by what you have done, what you are doing, how people can be given a new ray of hope that they become entrepreneurs, they give jobs rather than looking for jobs, and especially at times when even during COVID I remember you were trying to infuse confidence in people by telling them don't give up, we are there with you, and let me tell the participants who are there, and let me tell Amanji also, Amanji, this is only one segment of what NSIC does.
This is the portion which pertains to entrepreneurship. There's another segment where we give trainings and do the upskilling of the students especially, and which is related to advanced also, and which is related to the lower end skills also. Because I always believed that there is nothing like NSIC in the entire world. I am sure this particular thing, which has been shown by my colleagues over here, would have given you some insight as to what NSIC can do. OP Singh ji, kuch prashan hai, main aap logon se puchna chahunga. Please. Aman ji, I will just take 5 more minutes. Sir, isse pehle ke prashan puche jaye, ek minute main bhi lunga. Ji ji, boliye. Sir, ye jo show aaj Sunday ko open kiya hai, ye aapko isliye samarpit hai, kyunki you were the pioneer to making this NSIC to take it up the next level. और जो दुनिया में जो एक पहचान बनी है, इसमें आपका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, और मेरी पूरी टीम तहे दिल से आपको इसके लिए शुक्रिया अदा करती है। Sir, we all clap for you, sir. And sir, we salute you, sir. We salute you for your vision and empowering your team to do such a wonderful job at NSIC Okhla, sir. As I was just saying while ma'am was explaining, sir, हमारे यूथ में बहुत एनर्जी है, हमारा यूथ बहुत काबिलियत रखता है, उस यूथ की एनर्जी को एक चैनलाइजेशन, एक डायरेक्शन की जरूरत है बस, जो आप सब मिलके प्रदान कर रहे हैं। आज के युग में, आज की दुनिया में, 21st सेंचुरी में, 2021 में, स्पेशली आफ्टर a pandemic like corona, the world has changed a lot, but surprisingly I find that the youth is still so determined to move forward in life. Jab main unse interact karta hu, mujhe ek energy aur ek vibe milti hai unse, kehte sir we are working on this now, sir we are working on this now. They want new ideas, we want the rural areas also to integrate themselves with science and technology, with the applications that are available with you as examples. And jaisa ki aapne bataya OP Singh ji ke ek udyog ke sath bahut sare aur micro udyog jude hue hain, jaisa pet bottle ke bare mein Rabindranath ji ne pehle bataya, fir aapne bataya, bahut hi sahi disha hai जहां पर हम ये सारा ज्ञान प्रदान कर सके हमारे यूथ को, हमारे पार्टिसिपेंट्स को, हमारे व्यूअर्स को, यही माध्यम बहुत अच्छा रहेगा। हम आगे भी आपके साथ बहुत कुछ करना चाहेंगे। आज तो यकीनन जैसे रविंद्रनाथ जी ने कहा, कमाल ही हो गया, बहुत हमारा प्रैक्टिकल वेबिनार रहा, सेशन हमारा बहुत इंटरैक्टिव रहा, तो इससे यूथ को बहुत प्रोत्साहन मिलेगा to actually take up these things seriously. हमारे यहाँ OP Singh जी क्या होता है भारत देश में कि बच्चे अगर चाहे 25 साल के हो जाए, 30 साल के हो जाए, तब भी बच्चे ही रहते हैं माता पिता के लिए। तो अभी ये है कि अगर 18 साल की आयु आपकी हो गई है, मुझे लगता है इससे ज्यादा सही समय नहीं हो सकता कि कोई उद्योग बच्चा पकड़े और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की तरह जाए और एंटरप्रेन्योरशिप की राह ही और आगे एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सके, तो और भी अच्छा होगा हमारी इकोनॉमी के लिए, कंट्री के लिए और सारे उद्योगों के लिए। बिकॉज जैसा आप जानते हैं, SME इज द बैकबोन ऑफ एनी कंट्री, एनी इकोनॉमी, वेदर इट इज यूनाइटेड स्टेट्स, वेदर इट इज यूरोप, whether it is Southeast Asia, South Korea, Japan, world over, the same example. Ek time pe BMW, Audi, Mercedes, ye bhi SME industry hua karti thi Germany ki. Aur aaj aap dekh sakte hain ki wo Germany ke sabse bade exporters hain aur sabse zyada foreign exchange earn karte hain apni country Germany ke liye. To kuch pata nahi hota samay ka ki koi SME, koi chhota sa poudha आपके हाथों लगाया हुआ वो ग्रो करके बहुत बड़ा कुछ पेड़ वृक्ष बन जाए
जो बहुत सारे लोगों को छाया दे सके। वंस अगेन ICSI की तरफ से मैं बहुत आभारी हूँ आप सबका कि आज वैलेंटाइंस डे पे संडे को आप सब ने हमारे लिए समय निकाला। एंड सब कुछ मैं श्रेय जाएगा रविंद्रनाथ जी को कि उन्होंने आप सबके साथ मिलके ये ऑर्गेनाइज करा। एंड विद दीज वर्ड्स आई विल ब्रिंग इट बैक टू श्री रविंद्रनाथ जी। एंड सर थैंक यू सो मच फॉर टुडे सेशन। आई एम पर्सनली ग्रेटफुल टू ईच वन ऑफ यू। थैंक यू वेरी मच। या ओपी यू आर सेइंग समथिंग। सर मैं ये कहना चाह रहा था कि जो गवर्नमेंट का विजन है सेल्फ रिलायंट इंडिया आत्मनिर्भर भारत, तो ये आत्मनिर्भर भारत इसी तरीके से बनेगा कि जो हमारे यूथ हैं उनको एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ मोड़ा जाए और इसको बड़े स्केल पर किया जाए। तो हमारा जो विजन है हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब का, तो वो विजन हम इस तरह से पूरा कर सकते हैं और हम इसके लिए कमिटेड हैं कि ये जो लाइव प्रोजेक्ट्स हैं इनको हम और बढ़ाएंगे और साथ साथ में जो इनोवेटिव थिंकिंग जो हम बच्चों से डे बाय डे फीडबैक के तहत लेते हैं या इंडस्ट्री कनेक्ट के तहत लेते हैं उसको हम सभी लोग यहाँ पर मिलकर के इसको इम्प्लीमेंट करेंगे और ये करके दिखाएंगे कि जो पिछले साल हमने जो 15,000 प्लस बच्चों को यहाँ से जो स्किलिंग रीस्किलिंग और अपस्किलिंग जो किया उन बच्चों का, अब हम फर्दर उसको 15,000 की तादाद को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएं, बड़े लेवल पे लेके जाएं ताकि जो युवा हैं उनको इस चीज का फायदा हो। और जैसे अभी आपने कहा कि सर एडवांस ट्रेनिंग सेंटर की हम बात कर रहे थे, तो वहां पर वो उन बच्चों के लिए जो फुली स्किलफुल है पर उनको इंडस्ट्री कनेक्ट की जरूरत है, चाहे वो ऑटोमेशन हो, चाहे वो सोलर एनर्जी हो, चाहे वो मैकाट्रॉनिक्स हो, 3D प्रिंटिंग की बात करें, इनोवेशन लैब सेंसर्स की बात करें, सेंसर्स में बहुत सारा काम होना बाकी है, तो इसके ऊपर भी हम कभी एक बार डिस्कस करेंगे इसी तरीके से जैसे हम आज एक हमारा एंटरप्रेन्योरशिप का मॉडल जो आज हमने दिखाया है। ओपी मैं बेसिकली अभी जितने भी हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं जो युवा हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनके लिए मैं एक सरप्राइज पैकेट रखना चाहता हूँ कि जब हम उनको वो एडवांस ट्रेनिंग सेंटर दिखाएं वो उतने ही अचंभित हों जितने कि आज आपका ये एंटरप्रेन्योरशिप का मॉडल देख के अचंभित हुए हैं। क्योंकि मुझे आज भी याद है जब गिरिराज जी आए थे हमारा एडवांस ट्रेनिंग सेंटर का इनॉग्रेट करने के लिए, तो उन्होंने मेरे को कहा था अरे रवि बाबू ये क्या बना दिया आपने। He was totally surprised. He was taken aback by what NSIC had created. Ravi Babu तो केवल CMD होने के नाते एक लीडर था, बनाने वाले मेरे सारे टीम NSIC के लोग थे जिन्होंने अपनी निष्ठा के साथ और अपने विजन के साथ वो सारी चीजें क्रिएट करी थी, जिसके वजह से ना केवल हमारे मंत्री गिरिराज जी अचंभित रह गए, इवन साउथ कोरिया का मिनिस्टर जब वो MOU साइन करने आए हमारे साथ, इवन ही वॉज सरप्राइज that this is what NSIC has created. Rajiv ji, main aapse puchna chahunga, any word of advice, any word of what you would like to share with the youth of our country? Ji, main sabse pehle yahi kehna chahunga ki ideas aapke mind mein aate hain aur wo darkinar ho jate hain kyunki aap ya to kisi entrance exam ki taiyari kar rahe hain ya aap kisi sarkari naukri ki wait kar rahe hain. This is what youth, because youth don't have the role model in front of them कि भाई मैं कहीं से start होके कहीं grow कर सकता हूँ। तो जो हमारा है ना कि हम कितने MBA या chartered accountants या lawyers या engineers doctors बना सकते हैं, मतलब एक limit है। और उस वो सब क्या करेंगे? Finally they have to work for some enterprise and enterprise is created by entrepreneurs. तो finally they have to be part of that ecosystem which is created by people who innovate, who try to do something new. And इसके लिए हमको मतलब दो तरीके होते हैं, या तो आप बहुत high level की new innovative products सोचें, लेकिन अगर आप आसपास भी देखें, अभी आपके सामने table पे notebook भी पड़ी होगी, pencil भी पड़ी होगी, pen भी पड़ा होगा, bottle होगी, ये सब चीजें कहीं ना कहीं तो बन रही हैं। और लोगों को क्या लगता है कि हो सकता है इनके लिए बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां हैं, टाटा बिरला लोगों ने लगा रखी है और शायद हमें वहां जाके देखना पड़ेगा, हमें तो पता ही नहीं इसमें क्या मशीनें लगती हैं। दिस वॉज द रीजन दैट दिस रैपिड इंक्यूबेशन सेंटर वॉज स्टार्टेड, कि इतनी बड़ी चीज नहीं है, सब चीजें
नॉर्मल तरीके से बनती हैं, उनके लिए कुछ मशीनें होती हैं, वो मशीनें आप आके देखिए, एंड इट इज वेरी इजी टू क्रिएट थिंग्स वंस यू पुट योर माइंड टू इट. और आज की डेट में तो रिसोर्सेज इतने अवेलेबल है नेट में, ये तो हमने तब बनाई थी जब इंटरनेट भी नहीं होता था या कुछ नहीं होता था, तो पीपल डिडंट नो कि हाउ डू वी मेक. उनके पास कॉपी किताब होती है या उनके हाथ में बॉटल होता है या टिश्यू पेपर होता है, लेकिन ये कौन बनाता है, कहाँ बनती है, ये उनको आइडिया नहीं होता. तो दिस इज अ वेरी मतलब एक्सेसिबल थिंग, क्योंकि वो किसी फैक्ट्री में तो घुस के देख नहीं सकते, यहाँ पे आके उन्हें सामने साक्षात दिखता है और लगता है कि यार ये इतनी बड़ी चीज तो नहीं है जो मैं सोचता था कि ये बनाने के लिए मुझे पता नहीं क्या क्या करना पड़ेगा. राजीव राजी, आपने बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ पर मेक किया है दैट उनको थोड़ा सा भय होता है कई बार बच्चों को कि भाई पता नहीं बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां किस तरह ऑपरेट करती हैं, किस तरह काम करती हैं, मगर जब यहाँ पर वो अपने सामने प्रैक्टिकल देख लेते हैं, खुद अपने हाथों से भी करके देख लेते हैं मशीन पे काम, तो उनको एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि वेल दिस इज नॉट रॉकेट साइंस, दिस इज जस्ट साइंस विच आई कैन डू. तो ये बहुत प्रोत्साहन वाली बात है कि उनको सिंप्लीफाई करके मतलब समझाया जा सके. जी, इट्स रियली अमेजिंग. सर एक चीज और मैं कहना चाह रहा था. जी जी. कि हमारे पास कई बच्चे ऐसे आते हैं जो बड़े डेस्परेट होते हैं, वो पढ़ने लिखने में बहुत तेज नहीं होते हैं, और उनके पेरेंट्स उनको कहते हैं कि नहीं पढ़ो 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 पढ़ो, लेकिन उनका जो रुझान है ना, कुछ उनसे आप 24 घंटे काम करवा लीजिए, तो वो इस तरह के बच्चे जो जिनकी सोच बहुत ज्यादा स्टडी की तरफ ना होते हुए एंटरप्रेन्योरशिप ज्यादा सोच रहे हैं, तो ऐसे बच्चों को भी हम उनका एप्टीट्यूड और एटीट्यूड को देखते हुए उनसे डिस्कस करते हैं सारी चीजें, फिर निकल के आती हैं कि यस इट इज द राइट थिंग फॉर यू. और वो बच्चे मिरेकल कर रहे हैं आज की डेट में. बहुत से मेरे पास बहुत लंबी लिस्ट है, राजीव नाथ जी जो है उसको सक्सेस स्टोरी को हमारे कंपाइल करते हैं, और लास्ट ईयर समवेयर यू कैन से मोर देन 40% से लेके 50% के बीच में वो स्टोरीज कंपाइल की हुई है हमारे बच्चे से यहाँ से. और बाकी बच्चों को हम फीडबैक ले रहे हैं, क्योंकि थोड़ा पैंडेमिक की वजह से थोड़ी स्लो हो गया था, बट नाउ वी आर कमिंग वेरी वेरी फियर्सली, क्योंकि भारत की जो हम बात कर रहे हैं इसको नेक्स्ट लेवल पे ले जाना है. गोपी सिंह जी, मैं मैडम को सुन रहा था, वो अक्सर अपनी हर बात में कहती थी ये बच्चों ने बनाया, ये बच्चों ने बनाया. मुझे यकीन है कि हर शिक्षक के लिए शिष्य हमेशा बच्चा ही होता है, पर मुझे याद है कि कई सारी ऐसी हमारी हाउसवाइफ्स भी होंगी जो मैडम की शिष्य भी रही होंगी, कुछ ऐसी भी होंगी जो या तो इनसे उम्र में बड़ी या इनके बराबर भी होंगी. तो ऐसे स्टूडेंट्स के बारे में आप क्या कहेंगे, या ऐसी हाउसवाइफ्स के बारे में आप क्या कहेंगे कि वो उनके लिए भी क्या अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हैं कि वो भी कुछ बन सकती हैं, कुछ सीख सकती हैं, क्या मैसेज देंगे आप उनको? जी सर, जी बिल्कुल, आपने सही कहा सर, क्योंकि चाहे कितनी उम्र का हो बच्चा, स्टूडेंट स्टूडेंट ही होता है, वो बच्चा ही कहलाता है क्लास का. और वाकई इसमें बहुत सी ऐसी लेडीज ने बनाया था जो करीबन मेरे उम्र की होंगी या शायद थोड़ी छोटी हो. सर इसमें मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगा, मैडम तो कह रहे हैं जी, जी. बहुत ही फ्लेक्सिबल प्रोग्राम है और मॉड्यूलर बेस्ड प्रोग्राम है यहाँ पर. ओके. कि आप जैसे मैडम ने एक फैशन डिजाइन का प्रोग्राम हमारा चलता है, 1 ईयर का प्रोग्राम है, अगर कोई बेसिक जो स्केचिंग जो मैडम ड्राइंग जो बता रहे थे कि भाई उसमें डायमेंशंस ऐसे करेंगे और इस तरह मेजर करेंगे, अगर उनका सीखा हुआ है फंडामेंट, तो नेक्स्ट लेवल में आके ऐड कर सकते हैं, अपने आप को स्टार्ट कर सकते हैं. तो इन बिटवीन जो मॉड्यूलर जो स्विचिंग करते हैं वो बहुत जरूरी है, और टाइमिंग बहुत फ्लेक्सिबल है कि आप ऐसा नहीं है कि आप स्पेसिफिक टाइम आए, आप हमें टाइम बताएंगे, हमारी टीम के साथ डिस्कस करते हैं. तो गृहणियों के लिए भी यहाँ पर बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है. इवन वी आर ओपन ऑन समटाइम सैटरडे एंड संडे, सैटरडे तो होते ही होते हैं हम लोग, तो अपने को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं कि भाई हमारी टीम के साथ आए और डिस्कस करें कि उनको कौन सा प्रोग्राम करना है, करिकुलम क्या है, वो मॉडल्स कौन कौन से हैं, और कौन से मॉड्यूलर कोर्स में आपको एंट्री लेनी है. ये बहुत अच्छी बात है सर, ये बहुत अच्छी बात है कि कोई एज बैरियर नहीं है, दिस इज ओपन फॉर एवरीबॉडी इरिस्पेक्टिव ऑफ एज, एज का कोई बायस नहीं है. एक चीज और आपने ओपी सिंह जी बहुत अच्छी कही कि कई बच्चे होते हैं जिनका पढ़ाई में इतना दिल नहीं लगता, और ऐसे कई सारे बच्चे हैं जिनको मैं भी जानता हूँ. तो सर वो थ्री इडियट्स वाली बात है ना.
हाँ जी, तो कुछ और ही करना था और करवा को हम कुछ और रहे हैं उनसे। Absolutely, you are absolutely right. जहां पर बच्चे का पैशन हो, जैसा आपने बताया कि 24-24 घंटे भी काम करने को लिए तैयार होते हैं, जब पैशनेट होते हैं बच्चे, ये आपने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। मैं यहाँ पर अपने श्रोताओं को और जो हमारे को देखेंगे आगे इस YouTube वीडियो को, उनके लिए एक बात कहना चाहूंगा। यहाँ पर आप सचिन तेंदुलकर जी का एग्जाम्पल देखिए लाइफ में। उन्होंने 1988 में 10th क्लास का एग्जाम दिया और अनफॉर्चुनेटली वो पास नहीं हो पाए। वो सचिन तेंदुलकर जी 1988 में 10th की परीक्षा में फेल हो गए, मगर उन्होंने इतनी मेहनत करी, इतना कुछ शौर्य गौरव अचीव किया कि आज महाराष्ट्र की 10वीं कक्षा के सिलेबस में सचिन तेंदुलकर पढ़ाया जा रहा है। तो इस तरह की ठान लेना कि भाई हमने करके दिखाना है, वो जोश वो जज्बा हमारे यूथ में मुझे दिखाई देता है, जो सचिन तेंदुलकर में बैटिंग करते वक्त क्रिकेट में दिखाई देता है। एंड आई एम श्योर विद द अपॉर्चुनिटीज दैट यू आर टेलिंग आवर स्टूडेंट्स टुडे, वेदर दे आर इन अर्बन एरिया, वेदर दे आर इन सेमी अर्बन एरिया, वेदर इन देयर टीयर 1, 2, 3 सिटी और रूरल सेटअप, एनीवेयर दे आर, दे कैन स्टिल गेट एक्सेस to this knowledge and this opportunity and can capitalize on this opportunity. So please carry on. Thank you, sir. One more thing, ab jab itna humne dikhai diya to hum ek live success story bhi aapke samne pesh kar rahe hain. I'll just move out of the camera and I'll bring one of the success stories of our apparel incubator. Kya baat hai, excellent. Dari raho, dari baith. राजीव आप पीछे खड़े हो जाओ, नहीं तो राजीव आप पीछे आ जाओ प्लीज, मैडम प्लीज शेयर। राजीव आप बोलें पीछे। एक्सेलेंट नहीं, वेयर एवर यू आर कंफर्टेबल राजीव, दिस इज एक्सेलेंट। हाँ राजीव इज हियर सर। नो आई एम हियर सर। यस मैडम, वी विल बी अ वेरी ईगर टू हियर यू। इंट्रोडक्शन दीजिए अपने यहां। हाय, माय नेम इज नवीरा। मैंने इसी ईयर अपैरल मर्चेंडाइजिंग का कोर्स कंप्लीट किया है, एक साल का, और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। टीचर्स बहुत ही कोऑपरेटिव हैं और बहुत कुछ सीखने को मिला। बेटा थोड़ा सा आप बता सकते हो कि आपकी एज कितनी है, आपने कब ज्वाइन करा प्रोग्राम और अब आपको कैसा महसूस हो रहा है प्रोग्राम कंप्लीट करने के बाद, सक्सेस स्टोरी बनने के बाद? मेरी एज 26 है और एक साल हो गया कोर्स को कंप्लीट हुए हुए, मतलब अभी हमें मिला नहीं है सर्टिफिकेट, बट कोर्स कंप्लीट हो गया है। कैसे मालूम चला एनएसआईसी के बारे में बेटा? एनएसआईसी के बारे में एक फ्रेंड से मालूम चला, तो वहां उसने भी ट्रेनिंग ली थी? नहीं, उसने किसी के थ्रू बताया मुझे। ओके, तो आपको यहाँ सीखने को मिला? बहुत कुछ सीखने को मिला। और आगे क्या करने का सोचा आपने? आगे मुझे वैसे तो कुछ अपना ही बिजनेस करना है, स्कार्फ हो गया या हेयर बैंड हो गया, तो मैं उसके लिए ही ट्राई करूंगी। यहाँ पे भी मैंने कुछ वैसे एक्सेसरीज बनाए हैं कॉलेज में, टीचर्स ने बताया था तो उसके। वंडरफुल। ओपी सिंह जी, मुझे याद आता है कि कोई भी डिग्निटरी जो भी अफ्रीकन कंट्री से आता था सर, वो दो जगह जरूर जाता था, एक ताजमहल के सामने फोटो खिंचवाने के लिए जी, और एक ओपी सिंह जी के सेंटर में आने के लिए। मुझे आज भी यकीन है कि तंजानिया के प्रेसिडेंट आए थे और हमें कहा गया कि उनके पास केवल आधे घंटे का समय है। मुझे उनसे मिलने का मौका मिला तो वो यहां पर तकरीबन 1.5 से 2.5 घंटे रहे और जाते हुए यही बोल के गए कि इस तरह का सेंटर मुझे तंजानिया में चाहिए, मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में। तो मुझे यकीन है आज भी जो भी व्यक्ति एक बार आपके यहाँ आ जाता है वो इतना प्रभावित होता है। तो कितने सारे मशीन्स आपके एनएसआईसी के माध्यम से ऐसे सेंटर्स में फॉरेन में भी गए होंगे, आप और राजीव नाथ हमारे दर्शकों के साथ शेयर कर सकते हैं। और वो सारी मशीन्स क्या एमएसएमई के द्वारा बनाई गई हैं? आप एमएसएमई को ऐसे प्रमोट करते हैं, ये भी हमारे दोस्तों को बताइए। सर बिल्कुल ठीक कहा आपने, और करीब करीब 15 से 16 कंट्रीज अफ्रीकन कंट्रीज में
इंक्यूबेटर्स हम लोगों ने लगाए हैं और सारी मेक इन इंडिया मशीनें हैं और बहुत ही इजी इजी टू ऑपरेट और एमएसएमई द्वारा निर्मित हमारी मशीनें हैं वहां पर और बड़ी सक्सेसफुल चल रही हैं। और वहां का जो मॉडल है जब और अफ्रीकन कंट्रीज ने देखा जहां जहां पर मशीनें लगती गई तो अभी जस्ट मुझे याद है कि 2019 के एंड में जस्ट बिफोर दिस कोविड पीरियड दिसंबर 2019 के बाद आई वाज इन सूडान तो आई वाज फॉर्चुनेट सर के विजिटेड देयर और वहां पर जिस तरह का एक पैशन था लोग कर नहीं आपका हमने सेंटर देखा है कोपला सेंटर देखा है हमने हमें ऐसी ही मशीनें कि आप दे सकते हैं और उनके पास फीडबैक था चाहे वो रवांडा का था चाहे इथियोपिया का था और जो सेनेगल का था इस तरह से डिफरेंट कंट्रीज में जो मशीन एनएसआई ने सेटअप की हैं उनको सब कुछ फीडबैक था और वो इतने ईगर थे और मतलब ये लगा लीजिए सर कि हम लोग सो भी नहीं पाते थे वहां पर लोग कहते थे कि सर हमारी मशीनें कब तक लगेंगी ये बताइए सो पैशन दे वर कैरिंग और उसके बाद फिर वो यहाँ पर भी आए हैं और उन्होंने उनके फोन भी आते रहते हैं पेंडेमिक की वजह से थोड़ा सा ये डिले हो गया है बट द थिंग्स आर मूविंग ऑन नाउ फास्ट वंडरफुल सर बिफोर वी या प्लीज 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 राजीव सर राजीव आज पार्ट ऑफ सम बेसिकली जब उनके पास ऑप्शन होती है टू बाय एनी कैपिटल मशीन यानी जो मशीन कुछ प्रोडक्ट बनाती हो तो दे लुक टू आइदर चाइना और यूरोप और अमेरिकन और ये दोनों चाइना तो ऐसा है कि वो बोलते हैं कि आप मशीन ले जाओ चली चली नहीं चली नहीं चली हम नहीं जानते या आप देख लीजिए या हम आपको चला के दिखा देंगे और इसी तरह अमेरिकन है जर्मन या जो यूरोपियन मशीन है दे आर गुड बट दे आर ऑलमोस्ट फुल्ली ऑटोमेटेड और वो पूरी बंद होगी और वो अगर एक बार बटन ऑन करने से नहीं चली तो भाई सीधा आपको वहां से ही मैकेनिक बुलाना पड़ेगा दे विल से कि आपने कुछ कर दिया है वी डोंट नो मतलब द टर्म्स विल बी सो हाई सो दे आर अफ्रेड टू स्पेंड 10 टाइम्स द मनी एंड देन नॉट इवन बी एबल टू ओपन द मशीन क्योंकि तब उनकी वारंटी खत्म हो जाएगी। हम जब मशीन बेचते हैं सर एक तो इंडियन प्योर इंडियन टेक्नोलॉजी मतलब हमारा मेन क्राइटेरिया था कि ओनली इंडियन मेड मशीन जहां बड़ी मुश्किल आ रही थी वहां पे हमने उन जो सप्लायर्स हैं या जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको डेवलप किया कि आप डिजाइन ऐसे कीजिए जो दिखे जब आपकी मशीन वहां खड़ी होगी अगेंस्ट जैपनीज मेड मशीन और यूरोपियन मेड मशीन इट शुड लुक कि या इट इज हैज इक्वल फिनिश इट हैज इक्वल प्रोडक्शन इक्वल क्वालिटी तो ये सब भी हमको एक तरफ से मैन्युफैक्चरर्स के साथ बात करनी पड़ी और एक तरफ से उनके साथ बात करनी पड़ी और हम जब मशीन वहां भेजते हैं उनके सामने बॉक्स खोलते हैं उनके सामने इंस्टॉल करते हैं और उनको बोलते हैं कि आप डिसमेंटल करके खुद लगा के देखिए वेरी गुड वो खुद डिसमेंटल करके खुद लगा के देखते हैं टोटली कॉन्फिडेंट कि भाई मशीन का ए टू जेड मुझे मालूम हम ये कहते हैं वी आर ऑलवेज ऑन कॉल और उसके बाद वो खुद उसको चालू करते हैं उसमें खुद वो प्रोडक्शन कराते हैं उनकी ट्रेनिंग होती है दिस इज ऑल पार्ट ऑफ द पैकेज बाय द एंड ऑफ इट दे बिकम सो कॉन्फिडेंट दैट दे नो कि अच्छा इसके बारे में अच्छा ये खराब हो गया यहाँ पे थोड़ा सा इसको स्क्रू टाइट कर दो तो यहाँ पे ये हो जाएगा दे डोंट हैव टू वेट फॉर समवन टू कम एंड टेल देम दैट राजीव जी इसी तरह तो आत्मनिर्भर बन पाएगा हमारा यूथ तो यहाँ पे भी जो हम इनको सप्लायर्स के साथ मिक्स कराते हैं कुछ कराते हैं कि आप मशीन को पूरी तरह देखो इसको अच्छी तरह से आप परखो देखो एक एक पार्ट को चेक करो कैसे काम करता है उसकी ड्राइंग बनाइए जहां जहां पॉसिबल है मैकेनिक के साथ बैठ के अच्छा भैया ये बोलोगे ये डाई आप चेंज करोगे तो इसका ये चेंज हो जाएगा फीचर ये चेंज हो जाएगा प्रोडक्ट डिफरेंट तरीके से निकलेगा तो मैडम इसी बात पे मैं एक चीज आपसे पूछना चाहूंगा कि एक तो जैसे राजीव जी ने बोला ओपी सिंह जी ने बोला कि जो हमारी मशीन्स हैं वो इंडियन एमएसएमईज के बारे में उनकी बनाई हुई मशीनें हैं उनकी लागत भी बता दी मगर अप्रैल की इंडस्ट्री जो है एक बड़ी ग्लैमरस इंडस्ट्री है बड़ी एडवांस्ड इंडस्ट्री है तो नेचुरली जो मशीनों के ऊपर बच्चे सीख के जाएंगे और जब वो किसी अप्रैल हाउस में जाके अगर काम भी करेंगे या अपनी अगर वो करेंगे तो क्या आप उनको लेटेस्ट मशीन्स के ऊपर ट्रेनिंग देते हैं जी सर ऐसे जैसे आपने देखा हमारे कुछ अम्ब्रेला मशीन और कुछ सुजुकी मशीन है लेकिन इसके साथ साथ कोर्स में हम एक इंटर्नशिप कराते हैं और वो जो 2 महीने के इंटर्नशिप कराते हैं तो जितना लेटेस्ट मशीन से बच्चा अवेयर होता है वेरी गुड इंडस्ट्री से कनेक्ट है हमें हमारी बहुत सारी इंडस्ट्री से हमारी कोलैबोरेशन उन लोगों से ये सारी एमएसएमई यूनिट्स हैं
उनके पास स्टेट ऑफ आर्ट कुछ नई नई चीजें हैं तो नोएडा में ओखला में वेरी गुड वेल ऐसा है आपके साथ बात करने का ऐसा लग रहा है जैसे कि मेरे पुराने दिन मुझे सारे याद आ रहे हैं पर मैं बिफोर आई हैंड इट ओवर टू अमन जी आई विल जस्ट लाइक टू रिक्वेस्ट यू कि आपके इस तरफ जितने भी हमारे दोस्त जितने भी हमारे साथी और खड़े हैं वो अगर आपके पीछे आके खड़े हो सके तो मैं चाहूंगा कि हम उनके लिए भी प्लीज प्लीज राजीव कीप फिटिंग आई विल जस्ट लाइक टू हैव वी विल जस्ट लाइक टू अपलॉड फॉर ऑल ऑफ देम फॉर द वंडरफुल वर्क विच ऑल ऑफ देम हैव डन टुडे इवन टुडे वी आर ऑनलाइन सर जस्ट वन थिंग आई वुड लाइक टू शेयर सर इवन मेरा बेटा भी यहाँ पर आया हुआ है ही वांट टू लिसन ही वांट टू सी इट ही वांट टू फील इट टुडे अरे वाओ वंडरफुल लेट मैं आपके साथ चलूंगा लेट एवरीबॉडी वांट टू सी के कुछ कुछ आगे कुछ पीछे सब खड़े हो जाएं कुछ आगे कुछ पीछे सब खड़े हो जाएं और हम चाहेंगे कि वी वुड लाइक टू थैंक प्लीज कीप कमिंग अमन जी जस्ट सी द कमिटमेंट टीम एनएसआईसी हैज दैट इवन ऑन अ संडे ऑल ऑफ देम आर प्रेजेंट दैट दे शुड मेक दिस प्रोग्राम अ बिग सक्सेस दिस इज ओनली दोस पीपल 50% ही है 50% पूरे है दूसरी जगह होगा 50% इसी जगह पर है That is what I was going to say. This is only maybe some of us who are here. Some of them are taking care of the machines at the other place. Well, I really bow my head. जी बिल्कुल. Sir, मैं इधर introduce कराऊंगी अपनी team से. ये शिवा अहमद है, जो sketching faculty है हमारे यहाँ. Wonderful. बीना अहमद है, जो हमारे यहाँ garment construction की faculty है. और इस team के बिना मेरी success तो मुश्किल है. जितनी मशीनें आपने देखी वो इन्होंने ही मतलब ऑपरेट करी है बेसिकली एक्सेलेंट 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 वेल थैंक यू वेरी मच थैंक यू एंड अमन जी ये नितिन है जो वाज द मैन हु वाज कवरिंग द एंटायर शो And all others were supporting him, assisting him, and yes. it would not have been possible without the entire team effort of this team, a brilliant team of fantastic people from NSIC. Thank you. I convey my regards to each one of you, and I am always proud of this team, which was so core to my heart and which remains so close to my heart. Thank you so much. Thank you. And over to you, Amanji. आप सबको बहुत बहुत विनम्र भाव से मैं बहुत दिल से शुक्रिया करना चाहूंगा ऑन बिहाफ ऑफ डॉक्टर गुलशन शर्मा ऑन बिहाफ ऑफ इंटरनेशनल चेंबर फॉर सर्विस इंडस्ट्री जो आज आपने शेयर किया है और जो ये यूथ तक पहुंचेगा मैसेज दिस विल गो अ लॉन्ग वे इन चेंजिंग द कोर्स ऑफ द डेस्टिनी ऑफ आवर कंट्री I am telling you today, these next few years, these will be the most important and critical days of our country. We have a huge young population in the country. We have, the whole world is now an oyster. You have opportunities from ranging, matlab maine roti kapda makan ka aapko example jo diya tha, mere khayal se, I'll stick to that there is so much you can do, you can learn. And once again, I would reiterate to the youth of our country, if you are 18 years of age and above, you should either be employed, self-employed, or doing entrepreneurship. Vela man shaitan da kar. Ye Punjabi mein kahawat hoti hai. Main ye chahunga, especially after this pandemic, koi bhi youth hamari country ka, ek bhi youth vela na rahe, वो बेरोजगार ना हो कुछ ना कुछ जरूर करे और मेन स्ट्रीम को ऐड करे एंड वंस अगेन रविंद्रनाथ सर आई एम सो सो थैंकफुल एंड ग्रेटफुल टू यू फॉर मेकिंग दिस हैपन विद योर वंडरफुल एक्साइटिंग एंड रियली अमेजिंग टीम एंड हैट्स ऑफ टू यू एवरीबॉडी राइट फ्रॉम मैम आपको बहुत बहुत थैंक यू ओपी सिंह जी राजीव जी द होल टीम Thank you once again from my entire organization, from all of us here. Thank you very much. Thank you. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Okay, bye-bye. Right, sir. Right.